إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار قال سبحانه وتعالى وقل رب زدني علما انسان کی دنیا اور آخرت کی کامیابی کا مدار دو چیزوں پر ہے، ایک صحیح علم اور دوسرے اس علم کے مطابق دوام کے ساتھ عمل۔ دو چیزیں ہیں، اگر آپ سوچیں تو نہ صرف آخرت کے اعتبار سے بلکہ دنیوی اعتبار سے بھی دو چیزیں ضروری ہیں کہ اگر آدمی چاہتا ہے کہ دنیا میں کامیاب ہو، انجینئرنگ کی فیلڈ ہو، میڈیسن کی فیلڈ ہو یا کوئی بھی فیلڈ ہو، کوئی بھی میدان ہو، اگر آدمی چاہتا ہے کہ اس میدان میں کامیاب ہو تو دو چیزیں اس کے لیے ضروری ہیں، ایک صحیح علم اور دو اس علم کے مطابق مسلسل عمل کرتے رہیں۔ اگر ان دونوں چیزوں میں سے ایک میں بھی خرابی پیدا ہو گئی تو نتیجے میں آدمی یا تو گمراہ ہو جاتا ہے یا پھر منزل پر پہنچنے سے رہ جاتا ہے، راستے میں ہی بیٹھ جاتا ہے۔ ناکامی کے دو سبب ہیں، ایک یہ کہ آدمی چلنے کا جذبہ رکھتا ہو، منزل پر پہنچنے کا جذبہ رکھتا ہو لیکن وہ راستہ نہ جانتا ہو اور غلط راستے کو صحیح سمجھ کر اس پر چلنے لگے۔ ظاہر بات ہے ایسا آدمی منزل پر پہنچنے کی بجائے کہیں اور پہنچ جائے گا، اس کو راستہ معلوم نہیں تھا۔ دوسرا آدمی وہ ہے کہ جس کو راستہ معلوم ہے لیکن اس کی سستی کی وجہ سے، اس پر بے عملی کے غلبے کی وجہ سے وہ آدمی راستہ جاننے کے باوجود قدم اٹھا کر آگے بڑھتے رہنے کے بجائے یا تو چلے ہی نہیں یا پھر کچھ قدم چلنے کے بعد اکتا کر، تھک کر، پریشان ہو کر چلنا چھوڑ دے۔ ایسا آدمی ہمیشہ راستے ہی میں رہ جاتا ہے، منزل پہ نہیں پہنچتا ہے۔ تو ایک تو یہ ہے کہ آدمی کا علم خراب ہو، دوسرے یہ کہ آدمی بے عمل ہو، تو ایسا آدمی دنیا اور آخرت دونوں میں ناکام ہوتا ہے۔ ان دو چیزوں میں اگر آپ دیکھیں تو عمل سے پہلے علم آتا ہے، اس لیے کہ آپ کو کہاں جانا ہے یہ معلوم ہونا ضروری ہے تاکہ جب آپ چلیں تو صحیح جگہ پہنچے، ورنہ صرف چلنے کا جذبہ کافی نہیں۔ اسی طرح سے علم میں صرف یہ علم نہیں ہے کہ کہاں جانا ہے، بلکہ اسی کے ساتھ علم ایک ایسی اونچی دولت ہے کہ جو آدمی کو واقعی اگر اس کا حق ادا آدمی کرے، علم کا حق اگر ادا کرے، صحیح ڈھنگ سے علم حاصل کرے تو وہ علم خود اس کو عمل پر کھڑا کرتا ہے۔ صرف معلومات اگر آدمی حاصل کرے بہت ممکن ہے بے عمل ہو جائے، لیکن واقعی علم، واقعی علم اس کو کہتے ہیں کہ ایک انسان کے پاس صحیح معلومات صحیح جذبات کے ساتھ آ جائے۔ اسی لیے قرآن کریم میں اللہ تعالیٰ نے فرمایا انما یخش اللہ من عباده العلماء، اللہ کے بندوں میں اللہ سے وہی لوگ ڈرتے ہیں جو علم والے ہیں۔ معلوم ہوا کہ علم صرف معلومات کا نام نہیں ہے، بلکہ علم ایک ایسی دولت ہے جو آدمی کے دل میں اللہ کا ڈر پیدا کرتی ہے، اپنی ذمہ داری کا اور اللہ کی طرف سے جو مطالبہ ہونے والا ہے، جو پوچھ ہونے والی ہے، اس کا احساس پیدا کرتی ہے۔ تو بہرحال خلاصہ کلام یہ ہے
कि दुनिया और आखिरत की कामयाबी के लिए दो चीजों में से, दो अहम तरीन चीजों में से एक चीज ये है कि एक इंसान के पास सही इल्म हो। आज अगर आप देखें तो दो किस्म की गुमराहियां आपको दिखाई देंगी उम्मत में या इंसानियत में। एक अमल की गुमराही, कोई शराब पी रहा है, कोई जुआ खेल रहा है। लेकिन इनका टोटल आप करें तो आपको दिखाई देगा ये ख्वाहिशात की इत्तिबा करना के जमन में आ जाता है कि आदमी ख्वाहिशात की इत्तिबा करता है। लेकिन इल्म के एतबार से अगर आप गुमराहियां देखें तो आपको एक बहुत बड़ा फर्क ये मिलेगा कि अमल की बुनियाद पर गुमराहियों से कोई फिरका वजूद में नहीं आता है। शराबियों का फिरका, जुआरियों का फिरका, यह आपको नहीं मिलेगा कि जो शराब को डिफेंड कर रहे हैं, शराब के दलायल कुरान से दे रहे हैं, आपको नहीं मिलेगा। और अक्सर औकात इस तरह की गुमराही जो अमली गुमराही होती है, इसमें आदमी खुद अपने दिल में एहसास लिए होता है कि मैं गलत कर रहा हूं और तौबा का मौका उसको आ जाए तो बाद औकात तौबा भी कर लेता है। लेकिन इल्मी एतबार से जब गुमराही इंसान के अंदर आती है तो ये गुमराही बहुत खतरनाक होती है। आदमी इसकी बुनियाद पर न सिर्फ ये कि खुद गुमराह होता है बल्कि उस गलत इल्म की बुनियाद पर दूसरों को भी गुमराह करने वाला बनता है। और न सिर्फ ये कि दूसरों को गुमराह करता है बल्कि अपनी गुमराही का दिफा भी करता है, उसको डिफेंड करता है, उसका दाई बन जाता है। और इसी जिमन में आप देखेंगे तो आपको मिलेगा कि इल्मी गुमराही के नतीजे में इतने सारे फिरके बने हुए हैं, इतने सारे फिरके बने हुए हैं। खवारिज हैं या शिया हैं, मुर्जिया हैं, कदरिया हैं, मुतजिला हैं, जहमिया हैं, कितने नाम गिनाएंगे। ये सारे फिरके किस बुनियाद पर बने? ये सारे के सारे फिरके इल्म के एतबार से गलती की वजह से बने। इससे मालूम होता है कि इल्म जहां एक बहुत बड़ी दौलत है और कामयाबी की लाजमी शर्त है, इसी के साथ साथ इल्म के लिए जरूरी है कि आदमी के पास गलत इल्म ना हो बल्कि सही इल्म हो। गलत इल्म इंसान का इतना बड़ा दुश्मन है कि अब हलाकत के लिए कोई और दुश्मन उसके लिए जरूरत उसकी नहीं है। गलत इल्म ही उसके लिए काफी हो जाता है कि वह हलाक होगा, किसी और धक्का देने वाले की जरूरत उसको नहीं है गढ़े में। ये गलत इल्म ही खुद उसको गढ़े में ले जाएगा। तो इल्म के ताल्लुक से आज हम लोग यहां पर जमा हैं और अल्लाह ताला आप लोगों के इस आने को कबूल फरमाए और हम सबको इस दीनी मजलिस के लिए जो हम यहाँ जमा हुए हैं और जिन मकासिद के साथ हम जमा हुए हैं, अल्लाह ताला इसमें बरकत दे और हमको कबूल करे। ये एक छोटी कोशिश है जिसको आप इब्तिदाई कोशिश कह सकते हैं और इसका मकसूद ये है कि हमारी उम्मत में हमारे मनहज के अफराद दीन का सही इल्म हासिल करके दूसरों तक ये पैगाम पहुंचाने वाले बने हैं। हर इलाके में उलमा नहीं है, हर इलाके में दुआत ऐसे नहीं है, बहुत सारे इलाके ऐसे हैं जहां कोई तरबियत देने वाला नहीं। कोई सीडी पहुंच गई, कोई उनके पास कैसेट पहुंच गई, कोई किताब पहुंच गई, उन्होंने पढ़ लिया, जहन बदल गया, अब दाएं बाएं देख रहा है, कोई आलिम नहीं है, कोई सिखाने वाला नहीं है। अब ये आदमी क्या करेगा? अब उलमा के पास रोजाना सफर करके जा सकता है? नहीं। उलमा उसके पास रोजाना आ सकते हैं? नहीं। अब ऐसा आदमी क्या करे? क्या वो उसी तरह से जीता रहे जैसे पहले जीता था? नहीं, बल्कि उसको चाहिए कि वो इल्म हासिल करे। कहाँ हासिल करे? ये जो आज की हमारी कोशिश है, अल्लाह ताला मुंतजमीन को जज़ाए खैर दे, उन्होंने कितनी भाग दौड़ कर, आप देख रहे हैं, बराबर खा रहे हैं, पी रहे हैं, सब बराबर इंतजाम आपके लिए हुआ है। इसका मकसद क्या है कि आप लोगों को छुट्टियां मिलती नहीं है तो चलो पिकनिक एक हो जाएगी? ये मकसद है? ये मकसद नहीं है। इसका मकसद ये है कि हमारे नौजवानों में, हमारे उम्मत के अफराद में, उन लोगों में जिनमें इल्म का और दावत का जज्बा है, इनके सामने सही इल्म आए, एक दावत हमारी सारे इलाकों में जाए। 10 आदमी 10 तरह से किताबें पढ़ के समझ रहे हैं और 10 तरह से इसको बयान करेंगे तो खुद हमारा आपस में इंतशार और इख्तलाफ होगा। लेकिन अगर तलबतुल इल्म एक जगह जमा होते हैं, स्टूडेंट्स एक जगह जमा होते हैं और दीन का इल्म हासिल करते हैं और एक दावत सब जगह पर देते हैं, इसका बहुत बड़ा फायदा होता है। मिसाल के तौर पर एक आदमी पूना में एक दावत दे रहा है, कोई आदमी मिल गया उससे, बातचीत उसने की, अब उसने उससे बात पूरी सुनी, माना नहीं, फिर वही आदमी अगर जाके बेंगलोर में सुनता है, कर्नाटक में सिरसी में आता है, अब यहां का तालिब इल्म भी वही बात एग्जैक्टली उसको बयान करेगा
तो इसका बहुत बड़ा इंपैक्ट होता है कि कई मुख्तलिफ लोग एक ही बात कह रहे हैं तो वो बात दिल में जगह बनाती है। इसलिए हमारे लिए जरूरी है कि हम सही मनहज के साथ में सही दावत देने वाले बने। ये जो हमारे दुरूस हैं, ये जो हमारी मजालिस हैं, इनका मकसद यही है कि हम सही इल्म हासिल करें और यहां से सिर्फ ये बुकलेट लेके नहीं जाएं, बल्कि अपने दिल में दावत का जज्बा, उलमा से मरबूत रहने का जज्बा और अमल का जज्बा साथ में लेकर जाएं। ये बहुत जरूरी है, हमारे अल्लाह हमको इसकी तौफीक अता फरमाए। आज के इस दर्स में, जो कि हमारा इब्तिदाई दर्स है, एक बहुत ही मुनासिब मौजू ये है कि तालिब इल्म किस तरह से इल्म हासिल करे, उसके क्या जज्बात होने चाहिए और क्या उसकी तरतीब होना चाहिए, उसके तलब इल्म में, इल्म हासिल करने में किस तरह का मनहज उसको अपनाना चाहिए, क्या करना चाहिए क्या नहीं करना चाहिए। ऐसी बहुत सारी हिदायत बहुत सारी कुतुब में आपको मिलेंगी। उलमा ने मुस्तकिल किताबें इस पर लिखी हैं, जिसमें हाल ही में शेख बकर अबू जैद की किताब भी है, हिलियतु तालिब इल्म, तालिब इल्म के औसाफ क्या होने चाहिए, मशहूर किताब है जिसको शेख मोहम्मद इब्न सालेह उसैमीन रहमतुल्लाह ने अरबी में कई कैसेट्स में, कई ऑडियोज में, कई दुरुस में उसको समझाया है। वो अरबी में वो किताब मौजूद है, उसकी ऑडियोज भी, समझाई हुई तशरीह शेख उसैमीन की अरबी में मौजूद है। ऐसी कई किताबें उलमा ने लिखी हैं। कुछ औसाफ तालिब इल्म में होने चाहिए, कुछ बातों का ख्याल एक तालिब इल्म को रखना चाहिए, सिर्फ इन तीन दिनों में नहीं बल्कि हम जिंदगी भर तालिब इल्म रहते हैं। तालिब इल्म किसको कहते हैं? वो जो इल्म हासिल कर रहा है, नहीं वो तो है ही है। वाकई तालिब इल्म वो है जिसके दिल में इल्म की तलब हो। तालिब इल्म किसको कहें? तालिब के माना उसमें तलब होना। तो एक आदमी किसी काम में लगे, आपने देखा होगा बहुत सारे मदरसों में, स्कूल में बच्चे जाते हैं, बैग लेके जाते हैं, बैग लेके आते हैं, इसको तालिब इल्म वाकई नहीं कहा जा सकता है। इसके घर वाले तालिब हैं इसके इल्म के, जो मदरसे में उसको भेज रहे हैं वो तालिब हैं इस बात के कि ये आलिम बन जाए, ये इल्म वाला बन जाए। वाकई वो खुद बाज़ औक़ात तालिब इल्म नहीं होता है, वो उस प्रोसीजर में फंस जाता है, उस प्रोसीजर में इल्म के फंस जाता है। क्यों? माँ बाप भेजे हैं उसको यहां पे, तो उस पर लेबल तालिब इल्म कर लग जाता है, लेकिन वाकई वो तालिब इल्म नहीं है, वो इल्म की चक्की में आ गया गलती से, माँ बाप ने भेज दिया उसको, उसका दिल कहीं और लटका हुआ है, कभी फिल्मों में, कभी खेलने में, कभी किसी और चीज में। वाकई तालिब इल्म वो है कि जिसके दिल में इल्म की ऐसी तलब हो कि वो इल्म के हासिल करने का मौका ढूंढता रहे, इसको तालिब इल्म कहते हैं। अब तालिब दुनिया को आप देखिए, इससे जल्दी समझ में आता है। तालिब दुनिया कैसा है? वो बस स्टॉप पे भी खड़ा है, सोचता है कि अपना कितना बिजनेस हुआ, क्या माल किधर भेजना है, उसको फोन आते रहते हैं, फोन पे बात करता है, शादियों में जाता है, खाना खा रहा है वलीमे में, किसी के फोन आ जाता है बराबर, यहां से फोन दूसरे को करता है, वहां से रिसीव कर लो उसको, माल आ रहा है अपना इतना, खुद घर में बिस्तर पर लेटा हुआ है, बच्चों में, बीवी में है, पिकनिक पे कहीं गया है, बराबर फोन करके दुकान संभालता रहता दूर से, सैटेलाइट के जरिए से। ये क्या है? ये तालिब दुनिया है, इसका रिश्ता छूटता नहीं है, ये कहीं भी जाए बराबर कवर करता रहता है अपने काम को। तालिब इल्म इसको कहते हैं कि जिसके दिल में वाकई इल्म की तलब हो और वो कहीं भी जाए, उलमा की सोहबत में बैठेगा, उसको दिल चाहेगा इल्म हासिल करे, कुछ पूछे उनसे, मालूम करे, घर में रहेगा, उसके पास इल्म के वसायल हैं, किताबें हैं, जो भी हैं, वो उससे इल्म हासिल करने की कोशिश करेगा। अकेला बैठा रहेगा, सोचेगा मैंने क्या क्या पढ़ा अब तक, मुझको क्या क्या याद है, चेक करेगा, कोई साथ देने वाला नहीं, कोई पूछने वाला नहीं, बताने वाला नहीं, जितनी सूरतें कुरान की याद हैं वही एक बार रिपीट कर लेगा, इल्म पक्का कर लेगा। तालिब इल्म वो है जो इल्म को बढ़ाना चाहता है, खोना नहीं चाहता है। दुनिया का तालिब देखिए, जो दुनिया को, माल को बढ़ाना चाहता है, उसको खोना नहीं चाहता है। तो अपने दिल में ये बात याद रखिए कि हमको तालिब इल्म होना, इसलिए कि तालिब इल्म के लिए इतनी फजीलतें हैं, मैं उनको यहां बयान करने लगूं तो अपना टॉपिक ही दूसरा हो जाएगा। हमको तालिब इल्म बनना है, सिर्फ इन तीन दिनों में नहीं बल्कि जिंदगी भर के लिए। इसीलिए मैंने जो आयत पढ़ी, वकुर रब जिदनी इल्मा, अल्लाह ने किससे कहा? यह किसी कॉमन स्टूडेंट से बात कही अल्लाह ने? नहीं, ये बात अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, जो तमाम बंदों में सबसे ज्यादा इल्म रखने वाले थे, आपसे अल्लाह ने कहा।
ए नबी वकुल, आप क्यों कहिए, बतौर दुआ यूं कहिए, रब्बी जिदनी इल्मा, ए मेरे रब मेरे इल्म में ज्यादती अता फरमा, मुझको इल्म में और बढ़ा दे। तो ये बात याद रखें कि हम तालिबे इल्म हैं जिंदगी भर के लिए और इस सिलसिले में कभी रुकना नहीं चाहिए। बहरहाल तालिबे इल्म के एतबार से जो वसाया हैं, जो वसीयतें हैं, नसीहतें हैं, आइए एक एक करके हम देखते हैं क्या डूज एंड डोंट्स हैं, क्या करना है क्या नहीं करना है, क्या हिदायत हैं जो हमको याद रखना जरूरी है। सबसे पहली चीज तालिबे इल्म के लिए, वो अपनी नीयत को सही करें। पहली चीज तालिबे इल्म के लिए क्या है, क्योंकि इंसान का मकसद उसके किरदार का बनाने वाला होता है, इसको याद रखिए, कुछ जुमले होते हैं उनको याद रखना होता है। इंसान का मकसद उसके किरदार की तश्कील करता है, आदमी क्या बनेगा, कैसा बनता है, वो किस चीज पर डिपेंड करता है, उसका गोल क्या है। कोई सियासत में जाना चाहता है, उसको कॉर्पोरेटर बनना है, मंत्री बनना है, उसकी पर्सनैलिटी उसके हिसाब से मोल्ड हो जाती है। कोई आदमी फाइटर बनना चाहता है, बॉक्सर बनना चाहता है, उसकी उसकी सोच, उसकी पर्सनैलिटी, चलना फिरना उसके एतबार से बन जाता है। इंसान का मकसद उसके किरदार साजी करता है, इंसान की सोच का उसकी शख्सियत पर बहुत बड़ा असर पड़ता है। इसलिए दिल की नीयत, हम क्यों इल्म हासिल कर रहे हैं, हमारा मकसद क्या है, ये बहुत जरूरी है कि हम इसकी इसलाह करें, क्योंकि गलत नीयत से अमल जाय होता है, हासिल कुछ नहीं होता है, कोशिश भी जबरबाद हो जाती है और आखिरत में कुछ मिलने वाला नहीं अगर नीयत गलत है तो। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इस सिलसिले में तंबीह की है, आप फरमाते हैं मन तलब अल इल्म लियुमारिया बिहि सुफहा औ लियुबारिया बिहि अल उलमा, आप अपने मतन में अरबी मतन देख सकते हैं, बाद में आप उर्दू को चेक कर सकते हैं, लेकिन मैं खुद यहां तर्जमा करने वाला हूं, लेकिन चलते चलते आप जब अरबी पर निगाह रखोगे तो आपको समझ में आएगा कि किस चीज का क्या मतलब होता है। तो आपकी निगाह जो अरबी पढ़ सकते हैं, जो नहीं पढ़ सकते वो बेचारे वो तो कुछ नहीं कर सकते हैं, लेकिन जो अरबी पढ़ सकते हैं वो निगाह आपने कहां रखेंगे, अरबी मतन पर, ताकि उनको समझ में आए, इस तरह से आप अरबी सीखते चले जाएंगे। मन तलब अल इल्म, जो इल्म तलब करे, इल्म हासिल करे, क्यों, लियुमारिया बिहि सुफहा, ताकि सुफहा से कम समझ लोगों से हुज्जत करके उनको कंफ्यूज करे। लियुमारिया मारा, ये लफ्ज अरबी जबान के एतबार से मिरिया से बना हुआ है, कंफ्यूज करना, हुज्जत करके कंफ्यूज करना। लियुमारिया बिहि सुफहा, कम समझ लोग हैं उनको पकड़ के बताओ इसका जवाब क्या है और कंफ्यूजन में उनको डाल दे, बहस मुबहसा करके, क्यों, ताकि ये बड़ा बन जाए, देखो मैंने कैसा इनको चित कर दिया, कैसा इनको मैंने बेवकूफ बनाया, कैसा मैंने इनको खामोश कर दिया। तो जो इसलिए इल्म हासिल करे कि कम समझ लोगों से हुज्जत करके उनको कंफ्यूज करे, उनको चकमा दे, औल युबाहिया बिहिल उलमा, या उलमा की बराबरी करे, उलमा के मुकाबले में खुद भी बड़ा बन के फख्र करे, मैं भी कम नहीं हूं, औल यसरिफा बिही, औल यसरिफा वुजूह अन्नास इलैह, या इसलिए इल्म हासिल करे कि लोगों के चेहरे अपनी तरफ मुतवज्जा कर ले, लोगों को अट्रैक्ट करे, जैसे कपड़े अच्छे अच्छे पहनकर लोग दुनियादार अपनी तरफ लोगों को अट्रैक्ट करते हैं ताकि लोग उनको देखें, सराहें, उनकी इज्जत करें, तो इल्म के जरिए से लोगों को अपनी तरफ अट्रैक्ट करें ताकि लोगों के दिलों में इसकी जगह बने, बहुत इल्म वाला है, इसको बहुत नॉलेज है, तो लोगों के दिल में जगह बनाने के लिए इल्म हासिल करें, क्या मिलेगा इसको, अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं फहुवा फिन्नार, फहुवा फिन्नार, ऐसा आदमी जहन्नम की आग में जाएगा। आप देखिए अच्छा अमल, इल्म हासिल करना बुरा है, इल्म हासिल करना अच्छा है, यह आदमी इल्म हासिल कर रहा है लेकिन जा रहा कहां पर है, जहन्नम में, क्यों, अमल अच्छा नीयत गंदी, इन्नमल आमालु बिन्नियात, आमाल का दार मदार नीयतों पर है। तो बाज औकात एक अच्छा अमल भी बुरी नीयत की वजह से पकड़ का सबब बनता है, इसलिए आदमी को चाहिए कि वो अपने मकसद को सही करें। हम यहां पर आए हैं, हम क्यों आए हैं, हम इल्म हासिल करने के लिए आए हैं, इल्म हासिल करने में नीयत क्या होना चाहिए, कौन बताएगा, कोई बताएगा आप लोगों से क्या नीयतें होनी चाहिए, एक नीयत नहीं, कई नीयतें हो सकती हैं,
इल्म क्यों हासिल करना चाहिए? नंबर एक, अल्लाह की रजामंदी के लिए। नंबर दो, अपने आमाल सुधारने। नंबर तीन, हक व बातिल में इम्तियाज यानी फर्क करने के लिए। चार, लोगों तक पहुंचाने में, सही पहुंचाने के लिए। और अमल की सलाह हो गया, आखिरत सुधर जाए, वो भी इखलास के तहत आ जाता है। और हुआ दीन का दिफा करने के लिए। उलमा ने कई नियतें इसमें बताएं कि तालिब इल्म क्यों इल्म हासिल करे। एक तो ये कि इल्म हासिल करना खुद ताअब्बुद है, अल्लाह ने हुक्म दिया इल्म का, अल्लाह की मान रहे हम, मुझको बहुत अच्छा लगता है इल्म, इसलिए मैं इल्म हासिल कर रहा हूं, वो अपनी जगह है, लेकिन अल्लाह ने हुक्म दिया इसलिए मैं इल्म हासिल कर रहा हूं। हम इल्म हासिल कर रहे हैं ताकि हम अल्लाह को राजी करें, अल्लाह ने हुक्म दिया, अल्लाह की फरमा बरदारी में हम इल्म हासिल कर रहे हैं। तो एक इल्म क्या है, खुद इबादत है, तलब इल्म खुद इबादत है, और इससे इबादत की इस्लाह होती है। तो एक तो ये कि इल्म हासिल करें बतौर इबादत, नंबर दो अपने अकायद और आमाल की इस्लाह के लिए, और दूसरों के भी अकायद व आमाल की इस्लाह के लिए, इसी तरह से दीन की हिफाजत के लिए। ये किसी ने नहीं कहा, दीन की हिफाजत के लिए। जो इल्म आपके पास आ गया, पिछली नस्ल से आपके पास आ गया, आप उसको आगे भेज सकते हो। अगर कोई इल्म आप तक ही नहीं आया, हो सकता है वो पिछली नस्ल में ही खत्म हो जाए। तो इल्म की हिफाजत एक नस्ल से दूसरी नस्ल में होती रहे। इसी तरह से दीन के तबलीग के लिए, दावत के लिए, इशाअत के लिए, दूसरों तक पहुंचाने के लिए इस नियत से, इसी तरह से दीन पर जो हमले हो रहे हैं, इस्लाम के बारे में, सही मनहज के बारे में गलत बातें जो लोग कहते हैं, उसके दिफा के लिए, इस्लाम को, इस्लाम के दिफा के लिए, बातिल के रद्द के लिए। ये सारी नियतें आदमी को इल्म के सिलसिले में उलमा ने बताया कि एक आदमी नियतें करे। बहरहाल, तो इल्म अल्लाह की खातिर हासिल करना चाहिए, और दीन की इशाअत, हिफाजत, दिफा के लिए हासिल करना चाहिए। अपनों से और दूसरों से जहल और फिस्क को, या गुनाहों को, या गलत अमल को दूर करने के लिए इल्म हासिल करना चाहिए। चलिए, तो ये हदीस हमने देखी कि तीन नियतें हैं जो बुरी नियतें हैं। नंबर एक कौन सी नियत है जो बुरी नियत है? कम समझ, लोगों को कंफ्यूज करना, उनको कंफ्यूज करके खुश होना, देखो कैसा मेरा इल्म है, कैसा मैं कंफ्यूज किया, देखो। नंबर दो, उलमा की बराबरी करना, कि मैं कोई कम थोड़ी हूं, मैं भी जानकार हूं। तो एक आदमी अपना लेवल बढ़ाने के लिए इल्म हासिल करे। नंबर तीन, लोगों को अट्रैक्ट करने के लिए, अट्रैक्ट करने के लिए, लोगों, लोग इसकी गिरफ्त जमा हो, लोग इसको देखें, तो चलते चलते रास्ते में लोग पलट के देखें, ये वो है। इस तरह से आदमी चाहे कि मेरे बाद भी मेरा नाम हो और मैं लोगों में जाना पहचाना जाऊं, लोग शहद की मक्खियों की तरह जैसे छत्ते के पास आती हैं, मेरे पास आया करें। तो लोगों को अट्रैक्ट करने के लिए अगर इल्म हासिल करता है, ये क्या है, सब गलत। हाँ, कोई आदमी इस नियत से इल्म हासिल करे ताकि मेरे पास इल्म हो और लोग मेरे पास आए तो मैं दूं, तो नाम के लिए नहीं, ये काम के लिए है, तो इसमें कोई बुराई नहीं है कि मेरे पास इल्म, जैसे इब्ने अब्बास की रिवायत आगे आएगी कि इल्म जमा कर लें ताकि लोगों को इल्म मिले, महफूज हो जाए, तो ये बुरा नहीं है, लेकिन अपनी जात के लिए नहीं करें, दीन के नफे के लिए करें। इसी तरह से अल्लाह के, ये इब्ने माजा की रिवायत है और ये हसन दर्जे की रिवायत है, अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं, मा ذئبان جائعان ارسل في غنم بافسد لها من حرص المرء على المال والشرف لدينه। इमाम अहमद और अत-तिर्मिज़ी ने इसको रिवायत किया और ये सही हदीस है। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं कि दो भूखे भेड़िए अगर बकरियों के एक रेवड़ में छोड़ दिए जाएं तो उसको इतना नुकसान नहीं पहुंचाते हैं जितना आदमी के दीन को माल, मान और इज्जत यानी शर्फ की हिर्स पहुंचाती है। दो चीजें हैं, माल की हिर्स और शर्फ, यानी मैं, मेरा भी नाम हो, लोग मुझको पहचाने, मेरी शराफत को, मेरे लेवल को जाने, ओहदा जिसको आप कह सकते हो, या लोगों में इज्जत आप कह सकते हो। तो माल और इज्जत की चाहत, हिर्स, आदमी हरीस हो एकदम उस चीज का, माल का हरीस हो और इज्जत का हरीस हो, ये दो चीजें भूखे भेड़िए से भी खतरनाक है। क्यों?
इसलिए कि भूखा भेड़िया कितनी बकरियां खाएगा, एक दर्जन नहीं, वो एक भेड़िया एक पकड़ लेता बकरी, उसके बाद सबकी छुट्टी, सब बकरियां छोड़ देता हो, वो जितना चाहिए उतना पकड़ता है। लेकिन इंसान के अंदर जब हिर्स आती है माल की या इज्जत और ओहदे की, तो ये फिर जितना उसकी जरूरत है उतने पर कनाअत नहीं करता है, बल्कि जितना है सब छीनने की कोशिश करता है, सब हासिल करने की कोशिश करता है, दूसरे को देने की कोशिश नहीं करता है। तो आदमी के दीन को दो चीजों की चाहत, माल और इज्जत की चाहत, हिर्स, ये दो भूखे भेड़ियों से भी ज्यादा नुकसान पहुंचाती है। इसलिए हम अपने दिल में इन दो चीजों की तलब खुसूसन दीन के जरिए से न करें। आदमी दुनिया में जितना जाए चाहे कमाए, कोई मसला नहीं, कोई आदमी अच्छे से अच्छे ओहदे पर हो, कोई प्रॉब्लम नहीं है। एक आदमी दुनिया में एजुकेशन के एतबार से अच्छा एजुकेशन हासिल करे, बड़ी पोस्ट पे जॉब ले ताकि उसका एक मकाम बने, कोई मसला नहीं, इस्लाम इसको बुरा नहीं बताता है, इससे और भी इस्लाम का फायदा हो सकता है। इसी तरह से आदमी लाखों करोड़ों में कमाए, इस्लाम को कोई प्रॉब्लम नहीं है, गरीब बन के रहो, इस्लाम नहीं आपको बोलता है, इस्लाम आपको बताता है माल कहां से कमाया, कहां खर्च किया। ये नहीं कि माल क्यों कमाया है सवाल, ऐसा पांच सवालों में है क्या, माल क्यों कमाया आखिर तुमने, ऐसा कोई सवाल नहीं। लेकिन ये सवाल है कहां से कमाया, हलाल हराम, कहां खर्च किया, फजूल खर्ची या नफे की चीजों में, हलाल में खर्च किया हराम। तो एक आदमी दुनियावी एतबार से कर सकता है, लेकिन दीन को इसके लिए इस्तेमाल करना, दीन को माल के हुसूल का जरिया बनाना, दीन को इज्जत के हुसूल का जरिया बनाना, ये बहुत बुरी चीज है। इस्लाम में ये चीज अच्छी नहीं है। आखिरत के आमाल आखिरत की कामयाबी के लिए होना चाहिए, अल्लाह की इबादत अल्लाह की रिदा के लिए होना चाहिए, दुनिया तलबी के लिए नहीं। ये मैं समझता हूं सबसे मरकजी नुकता है, अगर इसकी इसलाह हो गई तो बहुत सारी फितने और मुसीबतें अपने आप खत्म हो जाती है। क्योंकि आदमी की नीयत अगर सही हो जाए, उसका किरदार सही हो जाता है, उसके सारे आमाल का रुख सही हो जाता है। लेकिन वो गलत हो जाए सब उससे उसकी शख्सियत ही बिगड़ जाती है। इसीलिए इमाम दारमी ने एक कौल नकल किया है, मजदाद अब्दुन इल्मन فزداد في الدنيا رغبة الا ازداد من الله بعدا, कि जो भी बंदा इल्म हासिल करता है, और मैं समझता हूं ये जो है ये अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हदीस नहीं है, ये टाइपिंग मिस्टेक है, ये जो है मजदाद अब्दुन इल्मन ये हदीस नहीं है, ये सलफ में से किसी का कौल है, तो हदीस मरफू रिवायत ये नहीं है, न सहाबी का कौल है, ये ताबीन में से किसी का कौल है। मजदाद अब्दुन इल्मन, कि जो भी बंदा इल्म में बढ़ता जाता है, फजदाद फिद दुनिया रगबतन, लेकिन इसी के साथ साथ दुनिया की रगबत में बढ़ता चला जाए, इल्लज़दाद मिन अल्लाह बुअदा, तो अल्लाह से भी दूरी में बढ़ता चला जाता है। एक आदमी इल्म में बढ़ रहा है और साथ में दुनिया की तलब भी उसके दिल में पैदा हो रही है, वो अपने इल्म के साथ साथ दुनिया की तरफ और भाग रहा है। होना तो ये चाहिए था कि इल्म बढ़ने के साथ उसका आखिरत की तरफ रुझान ज्यादा हो, वो दुनिया को बकदर हाजत करे, लेकिन मकसद दुनिया को बनाने के बजाय आखिरत को बनाए। लेकिन इल्म आने के बाद अगर मकसद उसका दुनिया होने लगे, लज्जतें दुनिया की ज्यादा उसको पसंद आने लगे, दुनिया की तरफ ज्यादा भागने लगे, तो ऐसा आदमी अल्लाह से दूरी में और बढ़ता चला जाता है। तो ये बहुत ही संगीन बात है जिसको याद रखना जरूरी है। तो ये पहली वसीयत तालिब इल्म के लिए, जिंदगी भर के लिए हमारे लिए एक बहुत अहम वसीयत है, वो ये कि हम इल्म के सिलसिले में अपनी नीयतों को दुरुस्त करें। नंबर दो, उलमा की ताजीम और उलमा से इल्म लेना, उलमा की कद्र करना, उनसे इस्तिफादा करना, उनसे इल्मी फायदा उठाना और उनका एहतराम करना, यह भी जरूरी है। अक्सर औकात चार बातें आदमी को मालूम हो जाती हैं, वो बजाय उलमा से अपनी इसलाह कराने के उलमा को हराने की फिक्र में आ जाता है। बाद लोगों की एक आदत होती है, कोई किताब दूर की उठा के लाए, उसमें से कोई 555 पन्ने पे कोई चीज मिल गई उनको, अब कोई आलिम साहब के पास जाएंगे और पूछेंगे इसके बारे में क्या है, अब वो आलिम साहब कोई कंप्यूटर तो है नहीं कि कोई भी चीज़ हर वक्त उनके जहन में हो, इंसान है, इंसान को हर चीज हर वक्त याद नहीं होती है,
वो कहते हैं मुझको याद नहीं है, देखना पड़ेगा। वो कहते देखो पीछे जाने के बाद आलिम साहब के, देखो मुझको मालूम ये बात, तो ये पढ़ के आया तो मालूम है। आलिम साहब उससे 10 सवाल पूछेंगे इसको नहीं मालूम है। तो बाज़ औक़ात एक आदमी जो है उलमा के किसी मसले को न जानने को अपने लिए एक इज्जत का और फखर का मैदान बना लेता है और उलमा को तर्क करता है। बाज़ औक़ात किसी आलिम से किसी मसले में कोई गलत फतवा हो जाता है, इश्तिहादी गलती हो जाती है। अब उस गलती को लेकर वो तो ऐसे आलिम है, उनसे तो ये गलती हो गई, उन्होंने ये फतवा गलत दे दिया था, उनको हमेशा के लिए रिजेक्ट कर दिया। अगर आदमी ऐसा शुरू कर दे कि किसी आलिम की एक गलती को देखकर उसको रद्द कर दे, तो एक भी आलिम, एक भी इमाम, एक भी मुहदीस नहीं बचेगा। इसलिए कि इमाम मालिक रहमतुल्लाह अलैह का खुद कौल है और आप अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की कब्र की तरफ इशारा करके कहते थे, हर एक की कोई बात लेने की होती है, कोई बात छोड़ने की होती है, सिवाय इस कब्र वाले। और अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की कब्र की तरफ इशारा करते थे। तो खता हर एक से होती है, तो आलिम की खता पर आलिम की खता को छोड़ा जाता है, आलिम को नहीं। लेकिन बहुत सारे कम समझ लोग क्या करते हैं, वो आलिम वो तो ऐसा गलत बोले, छुट्टी उनकी, तो ऐसा छुट्टी करते जाएंगे अब बचेगा कौन फिर। इसलिए ये बात याद रखें कि उलमा की किसी खता पर उनकी बेइज्जती करना नेकी नहीं है, बल्कि ये पकड़ का सबब बन सकता है। इसलिए कि किसी आलिम की तहकीक में गलती पर बहुत मुमकिन है उसको इश्तिहादी गलती का सवाब मिले और उसकी तनकीस करके उसकी शान में बुरी बात बोल के इसको गुनाह मिल जाए। हो सकता है कि नहीं हो सकता। एक आलिम ने तहकीक किया, कोशिश किया, ढूंढा ढूंढा ढूंढा, गलत नतीजे पर पहुंचा, गलत फतवा दे दिया। अब उसकी कोशिश की वजह से उसको एक नेकी मिल जाएगी, लेकिन इस आदमी ने आलिम की बेइज्जती की है तो इसको गुनाह होगा, क्योंकि आलिम की शान में उसने बुरी बात कही। और दूसरा नुकसान उससे हो सकता है कि उस आलिम को छोड़ देने की वजह से उस आलिम की सलाहियत, उस आलिम के इल्म और उसके फिक्र से, उसके इस्तिंबात की कुव्वत से, मसाइल के हल निकालने की सलाहियत से ये महरूम हो जाएगा। तो किसी भी आलिम के सिलसिले में लापरवाही का और उनकी शान में गुस्ताखी का तरीका अख्तियार न करें। हाँ, जो बिदअती जमातों के और बिदअती फिरकों के सरबरा हैं उनसे हम दूर रहते हैं, इसलिए कि जिसका मनहज ही गलत नहीं है फिर वो आदमी सही नहीं होता है। तो इस बात को भी याद रखिए। इसका ये मतलब नहीं, बाज़ लोग कहते हैं फिर शिया की भी बात लेना चाहिए अगर हर आदमी कुछ ना कुछ सही बोलता है तो। ये बात याद रखिए, इसको अच्छे से समझिए। मैं बहुत सारी बातें इसमें जिम्मन में बयान कर रहा हूं। एक होता है, और ये बहुत सारे लोगों को बहुत बड़ा मगालता है, इसको जो मैं अभी कह रहा हूं वो बहुत ध्यान से सुनिए। एक होता है, एक सही आलिम है, इल्म लेना किससे है, तो हम हमेशा सही आलिम से इल्म लेंगे। ऐसा आलिम जिसका अकीदा सही है, उसका मनहज सही है, चाहे उससे किसी मसले में कोई गलती हो जाए वो गलती हम छोड़ देंगे, बाकी चीजों में उसी से इल्म लेंगे। नंबर दो, एक आदमी गलत आदमी है, कभी हो सकता है वो सही बात कह दे, वो बोले कुल वल्लाह वाहद, एकदम एक नंबर का बिदाती है, हम क्या बोलेंगे, नहीं नहीं इनकी बात हम नहीं मानते, नहीं बोलेंगे, हम बोलेंगे बात सही बोल रहा है। तो किसी गलत आदमी की सही बात को सही मानना ये एक अलग चीज है, लेकिन उससे जाकर पूरा दीन सीखना ये एक अलग चीज है। हम गलत आदमी के पास दीन सीखने के लिए जाएंगे नहीं, लेकिन एक गलत आदमी की सही बात हम तक पहुंचे बोलेंगे बाकी बातें गलत लेकिन ये सही है। तो बहुत सारे लोग कंफ्यूजन में, किस कंफ्यूजन में आ जाते हैं, कहते देखो शैतान भी अगर हक बात बोले तो उसको लेना चाहिए, लेकिन क्या अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सहाबा से कहा चलो शैतान ने एक बात सही की, जाओ उसके पास रोजाना दीन सीखने के लिए, उससे दीन सीखने के लिए उसके पास नहीं जाएंगे। हाँ, अगर वो चलते चलते कोई सही बात बोल दे हम बोलेंगे सही है, हम तो दीवार में भी सही बात लिखी हुई हो तो हम बोलेंगे सही है, लेकिन रोजाना दीवार के पास जाके ठहरेंगे नहीं। एक गलत आदमी है, गाने बजाने वाला, नाचने वाला आदमी है, जिनाकार है, जुआ खेलने वाला है, एक आदमी एकदम गलत आदमी है, एक सही बात बोल दे हम क्या बोलेंगे, ये बात कैसी है, सही है। लेकिन किसी के सही बात बोलने की वजह से उसको अपना मुअल्लिम उस्ताद नहीं बनाया जा सकता है। तो हम गुमराह फिरके के जो बड़े उलमा हैं उनके पास दीन सीखने के लिए नहीं जाते हैं, उनकी सीडी सुनना, उनकी किताबें पढ़ना, उनसे इल्मी इस्तेफादा करना हम इसके कायल नहीं है। हाँ, अगर उनकी कोई बात हमारे कान में पहुंच जाए जो वाकई सही हो
तो हम उनके साथ तासुब की वजह से उसको गलत नहीं बोलते, हम सही है, लेकिन हमारा सोर्स ऑफ नॉलेज वो नहीं है। समझ में आ रही बात? ये दो बातें अलग है। इल्म किससे लिया जाए ये एक अलग चीज है, और कोई गलत आदमी सही बात बोल दे उसको सही बोलना एक अलग चीज है, दोनों में फर्क है। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं उलमा के सिलसिले में, लैस मिन्ना मल्लम यरहमुका मल्लम युजिल्ला कबीराना, वो हम में से नहीं है जो हमारे बड़ों की, चाहे वो उम्र के एतबार से बड़े हों या मुसलमानों में बड़ा मरतबे पर हों, लैस मिन्ना मल्लम युजिल्ला कबीराना, वो हम में से नहीं है जो हमारे बड़ों की तअज़ीम, उनका इजलाल न करे, उनकी शान उनकी बड़ा होने को न समझे। वयरहम सगीराना, और हमारे छोटों पर रहम न करे। वयारिफ लिआलिमिना हक़्क़हु, और हमारे आलिम का हक न जाने। वो हम में से नहीं जो हमारे बड़ों की ताज़ीम न करे, वो हम में से नहीं जो हमारे छोटों पर रहम न करे, वो हम में से नहीं जो हमारे आलिम का हक नहीं जानता है। मालूम हुआ आलिम का लोगों पर हक होता है। क्या हक होता है? कि वह आलिम का एहतराम करें और आलिम के इल्म से इस्तिफादा करें, उससे कोई भूल हो जाए, इल्मी खता हो जाए, उससे दरगुजर करें, उसके लिए मगफरत की माफी की दुआ करें, और अगर मौका हो शफकत अदब मोहब्बत से खैरकाही के जज्बे के साथ उसकी इस्लाह भी करें। एक आम आदमी भी आलिम की इस्लाह कर सकता है, बशर्ते कि वो एहतराम की शर्त को मलहूज रखे। आप बताइए, फिरौन की गलती पर मूसा अलैहिस्सलाम को कहा जा रहा है वकूल लहू कौल लय्यिना, दो दो नबी जा रहे हैं और दोनों नबियों को हुक्म क्या है? सेम। क्या हुक्म है? उससे जाओ जरा नरम बात करना। तो फिरौन को तो नरम बात करने के लिए कौन? मूसा अलैहिस्सलाम जाएंगे। नबी नरम बात करेगा किससे? इतना डेंजर आदमी जो क्या कहता था, अना रब्बुकुमुल आला, मैं तुम्हारा सबसे बड़ा रब हूं। रब हूं नहीं, कैसा रब हूं? हाईएस्ट रब हूं, टॉप लेवल का सीट चाहिए मुझको, सबसे बड़ा रब हूं मैं। उसके पास मूसा अलैहिस्सलाम जा रहे इस्लाह के लिए, क्यों? कैसे तरीके से? नरम तरीके से, उससे नरम से बात करो। और हमारा एक आम आदमी जिसको बाज औकात पेशाब पखाने का तरीका नहीं मालूम होता है, दो चार हदीसें उसको मालूम हो जाती हैं, एक आलिम सोचता है उसकी कोई गलती मिल गई, उसको मौका मिल जाता है अपना एक्सेलेंस साबित करने का, और वह आलिम के बारे में ऐसी बातें करने लगता है जो, यानी एक मामूली आदमी के बारे में वो खुद पसंद नहीं करता, अपने बारे में पसंद नहीं करता। तो आलिम की इस्लाह अपनी जगह, अपनी जगह है, कोई गलती हमको मालूम होती इस्लाह कर सकते हैं, लेकिन उसमें एहतराम की शर्त को मलहूज रखना, नरमी को मलहूज रखना बहुत जरूरी है। तो इस हदीस को इमाम अहमद और हाकिम ने रिवायत किया, जिससे मालूम होता है आलिम का भी हम पर हक होता है। इसी तरह से अल्लाह ताला ने फरमाया फसअलु अहल ज़िक्र इन कुंतुम ला तअलमून, ये सूरह अन्नहल की आयत नंबर 43 है, कि अहले जिक्र से यानी अहले इल्म से पूछो अगर तुम नहीं जानते हो। तो हमको हमेशा दीन के मामलात में अहले इल्म से राबते में रहना जरूरी है, हमारा कांटेक्ट हमेशा उलमा से रहे। थोड़ा बहुत पढ़ लिया, मैं तो बुखारी 3 बार पढ़ा, खत्म, अभी इमाम बुखारी बन गया। ऐसा होता है, थोड़ा इल्म आदमी को बड़ा बना देता है, हकीकत में नहीं अपनी निगाह में। तो वाकई बड़ा आदमी वो है जो खूब इल्म हासिल करने के बाद और छोटा हो जाए अपनी निगाह में, वाकई बड़ा हुए है। क्योंकि जितना आदमी हकीकत को समझता है, अल्लाह के पैमाने को जानता है, उसको और ज्यादा अपनी तकसीर खुल के दिखाई देती है, मैं कितना कमजोर हूं, मेरे अंदर कितनी कमियां हैं, और ज्यादा दिखाई देती है। और इल्म की अहमियत, उलमा की अहमियत उतनी ज्यादा वाज़े होती है जितना आदमी गहराई में जाता है, जितना आदमी गहराई में जाता है। वरना जो सरसरी इल्म रखता है वो तो क्या है, बस कुरान हदीस खलास, बुखारी एक हाथ में, मुस्लिम दूसरे में, दोनों हाथ में, कुरान खत्म, जीत गए, इसमें और क्या है, पढ़े जवाब, पढ़े जवाब। बहुत सारे लोगों को फतवा देने का इतना आसान तरीका उनके पास होता है, खोल के फौरन बुखारी में निकाला, अब उसका क्या मतलब है? बुखारी में एक हदीस कम से कम 10-10 मरतबा आती है, आधा टुकड़ा यहां होता है, आधा टुकड़ा वहां होता है, तुरुक उसको मालूम नहीं। इमाम बुखारी बाज़ औक़ात एक हदीस वाज़े अल्फाज में एक जगह लाते हैं, गैर वाज़े अल्फाज में दूसरी जगह लाते हैं, उतना टुकड़ा वहां लाते हैं ताकि उसको वाज़े करें। बाज़ औक़ात आयतें कुरान की होती हैं, उसके माना कुछ होते हैं, आदमी समझता कुछ है। ऐसी कई बातें होती हैं जिसमें आदमी गलती करता है,
इसलिए मुअल्लिम के बगैर दीन सीखना बाद औकात बहुत खतरनाक साबित होता है। तो चाहे फोन के जरिए हो, आज ऐसे दौर में हम हैं कि कोई आदमी कोई चीज नहीं समझी, आदमी कॉल करके आलिमों से पूछ सकता है, हिंदुस्तान बाहर के उलमा से पूछ सकता है। कोई आदमी आज बैरियर तो नहीं है, कोई रुकावट नहीं है, तो उलमा से मरबूत रहे, कोई भी इकदाम करने से पहले, कोई भी मसले में फतवेबाजी करने से पहले उलमा से पूछे। बाज़ोकात एक गलत फतवा जिंदगियां बर्बाद कर सकता है। तलाक हो गया इनका, खत्म, छुट्टी। अब इसका फतवा ले लिए लोगों ने, अरे भी बहुत किताबें पढ़ता है, अब आदमी दे दिए फतवा, या पूरी जिंदगी की नमाजें दोहरानी पड़ेंगी अभी तुमको। एक आदमी बेचारा नीचे था, ऊपर आ गया, अब इसको तहकीक नहीं है, अब ये कहने लगा पिछली सारी नमाजें गलत तुम्हारी, कुरान हदीस पे नहीं थी तो गलत, हदीस दलील है ना, मनामिल आमल नहीं था अली अमुना बहुरत रद्द। लेकिन पकड़ होगी, सबसे पहले क्या पूछ होने वाली, नमाज की, तो पिछली नमाजें पूरी पढ़ना चालू करो, अब बेचारा शुरू हो गया, जबरदस्ती मुसीबत में डाल दिया। बाद औकात किसी चीज पर हराम का फतवा दे दिया, यह हराम है अपनी तरफ से, किसी चीज पे इश्तिहाद किया, दूसरा तो कुछ आता नहीं, इश्तिहाद आता है, इश्तिहाद कर दिया और फतवा दे दिया, हलाल है, चलता है। तो ऐसा अगर करना आदमी शुरू करे, अब बताइए कई जिंदगियां बर्बाद हो सकती, कई हराम चीजें हलाल बन सकती है, सबका गुनाह इस पर आएगा। इज्जत वाला शराफत वाला तरीका क्या है कि आदमी उलमा की तरफ खुद भी रुजू करे और अपनी कद से ज्यादा मसायल को उलमा की तरफ भेजे। जो आदमी हर चीज करने जाएगा गड़बड़ करेगा, जो आदमी हर चीज करने जाएगा गड़बड़ करेगा, तो अपने लेवल के मसायल खुद डील करे। जो मोटी मोटी बातें हैं, तौहीद किसको बोलते हैं, बता सकता है बताए, लेकिन विरासत के मसायल, तलाक के मसायल, निकाह के मसायल, बारीक बारीक मसायल, अब इसको लग रहा है ये मेरे से जाना नहीं चाहिए कहीं और, मेरे ही कॉन्टैक्ट में रहे, बताना शुरू कर दिया, किताब खोल रहा है, पढ़ के समझा रहा है अपनी तरफ से, तो ये आदमी क्या करेगा, फायदा कम देगा नुकसान ज्यादा देगा। इसीलिए अल्लाह ताला ने फरमाया फसअलू अहले ज़िक्र इन कुंतुम ला तअलमून, अहले इल्म से, अहले ज़िक्र से पूछो अगर तुमको नहीं मालूम। इसी तरह से मोहम्मद इब्न सीरीन रहमतुल्लाह फरमाते हैं इन हाज़ल इल्म दीनुन फंज़ुरू अम्मन तअख़ुज़ून दीनकुम, ये जो इल्म है ये तुम्हारा दीन है, क्योंकि दीन की बुनियाद किस पर है, इल्म पर है। जो इल्म से साबित होता है वह आदमी के अमल में आ जाता है। इन हाज़ल इल्म दीनुन फंज़ुरू अम्मन तअख़ुज़ून दीनकुम, ये इल्म दीन है तो तुम अच्छी तरह से देख लो कि तुम किन से इल्म हासिल कर रहे हो, तुम किस से इल्म हासिल कर रहे हो। तो इसके लिए जरूरी है कि हम इंटरनेट पे गया, मौलाना गूगल, इस्लाम या कुरान सुन्ना हदीस, हक डाल दिया उसमें, पूरा हक आ रहा उसके साथ, तो गूगल मुफ्ती साहब है कोई, वो तो सारे सर्च इंजन के हिसाब से देखता है किस पे ज्यादा क्लिक हो रही है, ये नहीं हक वाली क्लिक हो रही कि बातिल वाली क्लिक हो रही, और उसका अपना एक अपना उसका कोड है, उसके हिसाब से वो प्रेफरेंसेस देता है। अब ला के शिया साइड सामने ला दिया, अब ये हजरत अभी अभी इल्म के मैदान में तहबंद बांध के निकले हैं, इनको मालूमात नहीं है, और जज्बा दीन का है और मॉडर्न है एकदम, फौरन निकाला, देखा नहीं शिया का है, मुनकिरीन हदीस का है, कादियानी का है, या नीम मुस्लिम कोई है, कोई भी आदमी है, वेबसाइट इजीली बना सकता है, 500 रुपए खर्च है उसका, डोमेन बुक करने के लिए कितना पैसा जाता है, हल्का 500 रुपए, कोई भी आदमी कुछ भी बना सकता है, मुसलमानों को गुमराह करने के लिए वेबसाइट कोई बना सकता है, और ऐसे बनाए लोगों ने, इस्लाम का नाम रहेगा लेकिन मालूमात पूरी क्या रहेगी, बातिल। अब इसको समझा रहे लोग समझने के लिए तैयार नहीं, तुम लोग इल्म से उसको रोकते हो, जा रहा है गूगल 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 चालू है, तो ऐसा आदमी क्या हो जाएगा, गुमराह हो जाएगा। और कई लोग हमने देखे हैं इंटरनेट पे जाकर ऐसी अला बला लेकर आते हैं, वो उनसे भी हल नहीं होती है, दूसरों से भी हल नहीं होती है, तो ऐसी टोकरी सांप की नहीं खोले कि जिसको पकड़ना नहीं आता है, कि नहीं पकड़ना, खोल तो दिया, चिल्ला रहा है सांप, भागने भी नहीं आता, तो ये अपने लिए भी हलाकत बनेगी, दूसरों के लिए, कई लोग मुर्तद भी हो सकते हैं और हुए इन लोगों से, हमारे अपने तजुर्बे में है। फिर समझा रहे समझ में आता नहीं। बाद लोग होते हैं जो शुबा को बहुत इजीली ले लेते हैं,
लेकिन उसके हल को लेते नहीं है। तो वो अपने जहन में बना लिए उन्होंने बहुत सारी चीजें, अब उसको बड़े से बड़ा आलिम भी समझा रहा है उसकी समझ में नहीं आता है। इसलिए याद रखिए, इल्म के हुसूल के लिए सही जरिया होना जरूरी है। ये आज जो हमारी मजलिस है इसीलिए कि हमको सब चीजें सामने आए हमारे, क्या हमको नहीं करना है, वरना खाली जज्बा हो, आदमी पानी देख के कूद दिया ऊपर से, पानी तैरने के लिए कितना चाहिए, क्या चाहिए, खाली पानी। अब गहराई कितनी है, वहां पर पत्थर है कि नहीं, नीचे कितना डेप्थ उसकी है, आदमी नहीं देखा, कूद गया। अच्छा एंड ये भी नहीं सोचा तैरने आता कि नहीं, कूदने के बाद सोचेगा अब बताइए हलाक होगा कि नहीं होगा। तो इसके लिए बहुत जरूरी है कि एक आदमी इल्म के सिलसिले में सही सोर्सेस से इल्म हासिल करे। कुछ लोग अखबार खोलते हैं, अखबार में कोई पन्ना होता है दीनियात, जो उसमें डाल रहा है पढ़ना शुरू करते हैं और कटिंग भी रखते हैं उसकी। कुछ लोग हैं एसएमएस, जहां से भी आया आगे फॉरवर्ड कर देते हैं, करते कि नहीं करते, चेक नहीं करते सही है कि नहीं है। अभी हाल ही में एक एसएमएस आया था, अल्लाह की तरफ से ये मिरेकल है, मौजजा है, क्या 4 है ना, 11 और क्या 11 कितना था? 1 4 1 11 कैसे बोले अल्लाह बनता है, क्या है ये, ऐसी हमको कारनामे अंजाम देने के लिए कितना सोचा होगा। मैं पहले ये सोचा, आप देखते ही बंदा कितना सोचा होगा, इतना अगर इतनी मर्तबा कुछ सुभान अल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह कहता या कम से कम कोई किताब पढ़ता या अपने गुनाह गिन लेता और इस्तिगफार करता, कितना फायदा इसको होता। ये 4 11 1 4 1 11 करते करते बेटा क्या है, कुछ भी। तो कई लोग ऐसे इस तरह की चीजों में पढ़ते हैं। अच्छा कोई आदमी तो अल्लाह बन रहा, वो भी आगे फॉरवर्ड करता दूसरों को, तो ये नहीं होना चाहिए, ये नहीं होना चाहिए। हम इतने यानी कुरान सुन्नत वाले हैं, दूसरे कर रहे हैं और बात है, हम लोग भी इस चक्कर में आए तो ये मुनासिब नहीं है। बहुत सारी अजीबोगरीब चीजें गलत होती हैं, बहुत सारी, सब नहीं, बहुत सारी अजीबोगरीब चीजें जिसमें लज्जत चटपटापन होता है ये अक्सर गलत होती हैं। इसलिए हम उसको चेक करें सही क्या है गलत क्या है, फिर फीका हो तो भी चलेगा लेकिन सही होना चाहिए, कड़वा हो तो भी चलेगा लेकिन सही होना चाहिए। कोई आदमी बीमार पड़े आप उसको मिठाई देंगे, खाओ बहुत मीठा है, बहुत अच्छे हो जाते, डॉक्टर कड़वा दे, डॉक्टर अच्छा कि मैं अच्छा, वो कड़वा देता मैं मीठा देता हूं, बोलो कौन अच्छा, बोले मीठा अच्छा, तो बच्चा बोलेगा ये, लेकिन समझदार आदमी क्या बोलेगा, भाई साहब थोड़ा बाजू हटो, डॉक्टर साहब को आ देता क्योंकि मीठा खा के मैं बीमार पड़ा। तो लज्जत असल नहीं है, इल्म के सिलसिले में बहुत सारे लोगों को लज्जत ज्यादा पसंद होती है, इल्म के सिलसिले में सेहत असल है, सही इल्म होना चाहिए, चाहे फीका चाहे फीका लेकिन सही होना चाहिए। तो बहुत सारे लोग इसका ख्याल नहीं रखते हैं। तो ये दूसरी बात है जो अहम है, ये यानी बहुत सारी बातों में ये बुनियादी बात है, ये सही होगा, बाकी का सरसरी भी अगर हम लेते हैं तो मसला नहीं है, लेकिन ये सही होना चाहिए। इल्म हम सही जरिए से लें और अल्लम गल्लम सोर्सेस से इल्म ले नहीं, बोले वो भी तो कुरान की बात करते हैं, उनके दर्स में क्यों नहीं, उनके सामने कुरान रहता है, कुरान रहता है, लेकिन कुरान की दो लाइन के बीच में जो ये बोल रहा है वो क्या है, कुरान की आयतों को पढ़ के अपना फलसफा बयान कर रहा है, उसको भी देखा है कि सलफ का अकीदा बयान कर रहा है या खलफ का, उससे इस्तदलाल क्या कर रहा है। तो बहुत सारे लोग कुरान के नाम से धोखा खा जाते, तफसीर कुरान, दर्स कुरान, दर्स हदीस, दर्स हदीस, आदमी धोखे में आ जाता है, वो कुरान की आयतें पढ़ के क्या साबित कर रहा है और हदीस पढ़ के क्या साबित कर रहा है ये भी देखना जरूरी है। आपने देखा होगा हमारे कादरी साहब, दो ताहिर हैं हमारे पास, लेकिन काम ताहिर, ताहिर के माने क्या होते हैं, पाक, लेकिन काम बेचारे अल्लाह हिदायत दे दोनों को भी, क्योंकि अभी जिंदा है दोनों। कुरान की आयत पढ़ेंगे साबित क्या करेंगे, शिर्कियात साबित करेंगे, कुरान की हदीस हदीसें पढ़ेंगे साबित क्या करेंगे, बातिल साबित करेंगे। तो आदमी ये नहीं सोचे कि ये भी तो कुरान पढ़ रहा है, ये देखे कि वाकई किसकी बात बयान कर रहा है, मनहज इसका सही है कि नहीं है। तो हम ऐसी चीजों के लिए अपना वक्त फारिग ही ना करें जो सही नहीं है। हाँ आपका इतना लेवल बन जाए कि आप दो चीजों में तफरीक कर सकते, आप फिर जो आपको देखना है जो आपको सुनना है सुनो, लेकिन कम से कम उतना लेवल आदमी का होना चाहिए, वरना आदमी हैरान हो जाएगा और उसको कुछ समझ में नहीं आएगा। तो खुलासा कलाम ये कि दो बातें हमने देखी, वैसे हमारे पास वक्त
वैसे भी काफी हो चुका था, लेकिन ये बहुत अहम बातें थी। अल्लाह ताला हमको सही समझ अता फरमाए और दीन का इल्म हासिल करने की उस पर अमल करने की तौफीक अता फरमाए। इससे पहले मजलिस में आपने देखा कि तालिबे इल्म के लिए दो बातें बहुत ज़रूरी हैं, एक नीयत खालिस करना, दो उलमा से इल्म हासिल करना और उनकी ताज़ीम करना। आइए अब हम आगे बढ़ते हैं। तीसरी चीज़ तालिबे इल्म के लिए ज़रूरी है कि वो अपने आप को इल्म की राह में आने वाली तकलीफ़ों के लिए तैयार रखें, जिस्मानी एतबार से या किसी एतबार से तालिबे इल्म को तकलीफ हो इल्म के हासिल करने में, तो उसको चाहिए कि वो अपने आप को उसके लिए तैयार रखें। मसलन दीन सीखने के लिए उलमा के पास जाना, दीन के दुरूस में हाजिर होना, सर्दी गर्मी बारिश, कभी तबीयत ठीक है कभी नहीं है, कभी पहुंचने के लिए पास में ठीक से पैसे हैं या नहीं हैं, तो इस एतबार से बाज़ औक़ात दीन के हासिल करने में हालात हर हाल में अक्सर नहीं होते हैं, बल्कि कभी राहत के हालात होते हैं, कभी तकलीफ, कभी मुश्किल हालात होते हैं, कभी आसानी, कभी मिजाज चाहता है कभी नहीं चाहता है, कभी तबीयत ठीक होती कभी नहीं होती, कभी आदमी थका हुआ होता है। तो वाकई तलब और सच्ची तलब यह है कि एक आदमी हर हाल में उसी तलब के साथ दीन का इल्म हासिल करता रहे, और अगर उसके लिए कोई तकलीफ उठाने का मौका आए तो इससे पीछे नहीं हटे। जैसे आज हम बैठे हैं और इसी तरह से दीनी मजालिस होती हैं, बार बार आदमी थक जाता है, पांव दुख रहे हैं, सफर से आया है, आपने यहाँ बिठा दिया लोगों पकड़ के, अब उसको नींद आ रही क्योंकि सफर में उसकी नींद नहीं थी, या उसको थकन हुई है, पीठ बहुत दुख रही है और टेबल लग रही है, और बस में भी ऐसे ही मिला, तो आप भी सोचता है कि बहुत तकलीफ हो रही है। लेकिन याद रखिए कि इल्म के लिए तकलीफ उठाना ये बहुत ही सआदत की चीज़ है। एक आदमी इल्म के लिए तकलीफ उठाए, आज आप देखिए दुनिया के लिए आदमी कितनी तकलीफें उठाता है, एक बुर्की वाला है, एक आम जाम वाला है, वो गाड़ी लेके पूरे गांव में घूमता है, उम्मीद की बुनियाद पर शायद कोई राहत मिल जाए, दो रुपए की एक रुपए की कुल्फी बेचता है, पाँच रुपए की कुल्फी बेचता है, लेकिन कितनी धूप में वो घूमता है, धूप में घूमता है, और एक इम्कान होता है, उम्मीद होती है मिलेगा, लेकिन आदमी बार बार यकीनी चीज़ जब मिलने वाली है उस पर भी उतनी कोशिश नहीं करता है, उतनी तकलीफ नहीं उठाता है जितनी एक आदमी सिर्फ दुनिया की गिनी पड़ी चीज़ के लिए सिर्फ उम्मीद की बुनियाद पर करता है। देखिए कितना बड़ा फर्क होना चाहिए कि एक आदमी दुनिया के लिए सिर्फ उम्मीद की बुनियाद पर तकलीफ उठाता है और एक आदमी आखिरत के लिए यकीनी वादे पर तकलीफ उठा रहा है, कितना फर्क होना चाहिए। बल्कि तकलीफ उठा कर भी आदमी सोचे कि अल्लाह का एहसान है कि दीन के लिए अल्लाह ने चुना, क्या है उसको तकलीफ दीन की बुनियाद पर हुई, वरना दुनिया में जमीन पर चलने वाले कितने लोग हैं, दुनिया की बुनियाद पर उनको कुछ ना कुछ तकलीफ होती रहती है। तो अगर हमको इस सफर में और इन दिनों में, तीन दिनों में अगर थोड़ी बहुत तकलीफ भी हो तो हम उसको बर्दाश्त कर लें और अपने लिए उसको सआदत समझें कि मैंने चलो दीन के लिए भी इल्म के लिए भी थोड़ी बहुत तकलीफ उठा ली, हालांकि कोई तकलीफ बड़ी नहीं है। यहिया इब्ने अबी कतीर मुहद्दिसीन में से हैं और हदीस के रिवायत में से इमाम मुस्लिम ने उनका कौल अपनी सही में जिक्र किया है, फरमाते हैं ला युस्तज़ाब अल-इल्म बिराहत अल-जिस्म, इल्म जिस्म की राहत के साथ हासिल नहीं किया जाता है। जो आदमी चाहे कि मुझको कुछ भी तकलीफ ना हो और मेरे पास इल्म बहुत जमा हो जाए, यह आदमी पागल है, ऐसा नहीं होता है। इल्म के लिए आदमी को थकना पड़ता है, कभी सफर करना पड़ता है, कभी उसको रातों में अपनी नींद खराब करके उठ के बैठना पड़ता है, देखना पड़ता है, रातों में अपनी नींद खराब करके उसको बैठना पड़ता है, कभी घंटों दीन की मजालिस में बैठना पड़ता है, घंटों दीन की मजालिस में बैठना पड़ता है, दीन की बात सुननी पड़ती है,
कभी बीमार है, कभी कुछ है, तो इल्म के लिए आदमी को तकलीफ उठाना जरूरी है। ये जरूरी नहीं है कि बार हर मौके पर तकलीफ आए, लेकिन ये जरूरी है कि जब दीन के लिए, दीन के इल्म के लिए तकलीफ आए तो आदमी पीछे नहीं हटे। कभी कभी बंदे की आजमाइश होती है और उसमें वो पूरा उतरता है कि नहीं उतरता है, आजमाइश होती है आदमी की। तो इसे मालूम हुआ कि इल्म जिस्म की राहत के साथ हासिल नहीं होता है। आदमी अपने जिस्म को आमादा करे कि अगर इल्म के लिए कुछ तकलीफ थोड़ी बहुत आएगी तो मैं उसके लिए तैयार हूँ। इसकी मिसाल इब्ने अब्बास रज़ी अल्लाहु तआला अन्हु की जिंदगी में हमको मिलती है। इब्ने अब्बास फरमाते हैं कि सहाबी लम्मा तुफिया रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, जब अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की वफात हुई, कुल्तु लिरजुल मिन अल अंसार, मैंने अंसार में से एक शख्स से कहा, या गुलाम हलु, ए गुलाम चलो आओ, फल नसअल अस्हाब अल नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, आओ अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सहाबा से इल्म हासिल कर लेते हैं। فإنه اليوم كثير, इसलिए कि अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सहाबा आज बहुत हैं। فقال وعجبا لك يا ابن عباس, उन साहब ने कहा है ابن عباس अजीब हाल है तुम्हारा भी, اكثر الناس يحتاجون اليه, क्या तुमको ये लगता है कि लोगों को तुम्हारी जरूरत पड़ेगी, वो फिर नासी मिन अस्हाब नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मन तरा, हालांकि तुम देखते हो इतने सारे अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सहाबा लोगों में मौजूद हैं, इतने सारे दूसरे बड़े बड़े सहाबा मौजूद हैं, लोगों को तुम्हारी जरूरत पड़ेगी कि तुम कह रहे हो चलो इन जमा कर लेते हैं। पतरा दालिका व अकबलतु अला मसला, इब्न अब्बास कहते हैं तो इन साहब ने वो चीज़ छोड़ दी और मैं उस मसले की तरफ मुतवज्जा हुआ। فإن كان لا يبلغ الحديث عن الرجل فآتيه وهو قائل فأتوسد ردائي على بابه, अगर मुझको मालूम होता कि फलां साहब के पास एक हदीस है तो मैं उनके पास जाता और वो अपने घर में आराम कर रहे होते, वो कैलूला कर रहे होते, قائلون فأتوسد ردائي على بابه, तो मैं उनके दरवाजे के पास ही अपनी चादर बिछा के बैठ जाता, उसे टेक लगा के बैठ जाता। فتصفي الريح على وجهي التراب, हवाएं मेरे मुंह पर मिट्टी उड़ा उड़ा के डालती थी। रेगिस्तान था, वो कोई बाग तो था नहीं, तो रेगिस्तान में जाके दोपहर का वक्त, कैलूला का वक्त, आराम का वक्त, जाते देखते आराम का वक्त है, बाहर ही धूप में बैठ जाते, चादर से अपनी टेक लगा के बिछा के उसको बैठ जाते। कहते हैं हवाएं आती और मेरे चेहरे पर धूल मिट्टी उड़ती, मेरे मुंह पर मिट्टी लाला के हवाएं मारती। फयखरुजु फयरानी, तो वो सहाबी एक वक्त होता, वो सहाबी बाहर आते जिनके पास मैं गया था, वो मुझको देखते। फयकूलु यब्न अम्मी रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मा जाअ बिक, बाहर आने के बाद कहते ऐ अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के चचा जात भाई, आपको क्या चीज यहां पर लाई है, आप क्यों आए हैं। अला अरसलता इलैया फआतीक, आपने क्यों किसी को भेज नहीं दिया, मैं खुद आ जाता आपके पास। فأقول أن لا أنا أحق أن آتيك, तो इस पर मैं कहता नहीं, मैं ज्यादा हकदार था कि मैं खुद आपके पास आऊं, मैं ज्यादा इस बात का हकदार था, मुझको इल्म चाहिए, मैं ज्यादा हकदार था कि मैं इल्म हासिल करने के लिए आपके पास आता। فأسأله عن الحديث, और फिर मैं उनसे वह हदीस पूछता। قال فبقي الرجل, कहते एक वक्त आया और वो साहब बाकी रहे, जिंदा रहे, हयात रहे। हत्ता रआनी वकद इज्तमअ الناس علي, यहां तक कि उन्होंने मुझको देखा, मेरा हाल ये हो चुका था कि लोग मेरे पास इल्म के लिए जमा होने लगे। فقال كان هذا الفتى اعقل مني, उन साहब ने क्या कहा, ये नौजवान मुझसे ज्यादा अकलमंद था कि उसने ऐसे दौर में सहाबा से इल्म हासिल कर लिया जबकि बहुत सारे सहाबा मौजूद थे, और मैं यही सोचता रहा
इतने सारे सहाबा हैं, हमारी क्या जरूरत पड़ने वाली है। लेकिन एक एक करके सहाबी दुनिया से चले गए और इन्होंने उन सहाबा का इल्म जमा कर लिया और आज लोगों को इल्म की जरूरत पड़ रही है और इन्होंने वो इल्म जमा किया है तो आज लोग इनके पास जमा हो गए। तो सारा सवाब इल्म के फैलाने का किसको मिलेगा? इब्ने अब्बास। लेकिन इनके पास वो नहीं था तो इनको बाद में अफसोस हुआ कि काश मैं उस वक्त में इल्म हासिल कर लेता। आज मालूम नहीं आप लोगों में से, मुसलमानों में से कितने ऐसे लोग होंगे कि अगर आज से कोशिश शुरू कर देते हैं इल्म के लिए, दीन के दिफा के लिए, दीन की हिफाजत के लिए, इतनी कीमती मता है जो आज हमारे पास है, आज दुनिया भर में इसकी जरूरत है, हर इंसान को इसकी जरूरत है। दीन के बगैर जन्नत नहीं मिल सकती है। आज इतनी कीमती चीज हमारे पास है, इतने सारे दीनों में से इस्लाम, इस्लाम में इतने फिरकों में से हक वाला मनहज, ये सब हमको आज मिल रहा है। आज हमारे पास ये है, आज हम इल्म जमा कर लें अगर और अगली नस्ल को देने वाले बने, किसी को नहीं सही, अपनी औलाद ही को दे दें, अपनी औलाद को दे दें, अपने किसी दोस्त को दे दें, किसी रिश्तेदार तक उसको पहुंचा दें, तो ये अगली नस्लों का सारा सवाब हमारे आमाल नामे में आ सकता है। एक आदमी अगर इल्म हासिल करने का इरादा कर ले और थोड़ा थोड़ा इल्म हासिल करते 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 इतना ज्यादा इल्म हासिल कर ले कि कल जब इल्म की जरूरत पड़े तो इसके पास वो इल्म हो और लोग इसके पास से वो ले, तो इससे लेने की वजह से इसको सब सवाब मिलने लगे। अगर आदमी चाहे तो कर सकता है। मालूम नहीं कल अल्लाह ताला आप लोगों में से किससे कितना बड़ा काम ले, कोई नहीं जानता है। लेकिन हमारे जज्बात सही हो और हमारी कोशिश सही हो तो इसके लिए हम सुस्ती करेंगे, सुस्ती करने वाला उसको कुछ मिलता नहीं है, खाली जायदाद में हिस्सा मिलता है, वो भी जायदाद रही तो, और ये आया तो, नहीं तो वो भी रिश्तेदार, नहीं आया वो चलो जो हाजिर वो वजीर बोलते हैं ना लोग, जो आया उसको मिलेगा। तो किसी आदमी को यानी कोशिश नहीं करेगा, तकलीफ नहीं उठाएगा, खेती करने की कोशिश नहीं करेगा, तकलीफ नहीं उठाएगा, और उसको खेती बहुत चाहिए, मिलेगी नहीं मिलेगी, कीचड़ मिलेगा उसको, जब बारिश होगी, देखिए खेती नहीं किया, मेहनत नहीं किया, खा बड़े बड़े देखा, अब बारिश जब होगी तो खेती में क्या होगा, उसके कीचड़ होगा, कुछ उगेगा नहीं। हाँ अगर उसने बोया था तो अब जब बारिश होगी तो उसकी निगाहों को खुश करने वाली, उसके दिल को खुश करने वाली हरी भरी हरियाली उसमें से निकलेगी, फसल निकलेगी उसमें से। ये किसकी निकलेगी फसल? जो आदमी खेती की मेहनत करे। तो आज अगर हम इल्म के लिए मेहनत करेंगे, बहुत मुमकिन है कल ये इल्म हमारे पास होगा तो दावत के लिए इल्म काम आएगा। मालूम नहीं आपके जरिए से अल्लाह ताला कितनों को हिदायत दे, सबका सवाब किसको मिलेगा? दावत देने वाले को मिलेगा। इल्म इतनी बड़ी दौलत है कि आप उसको खर्च करते जाएं, करते जाएं, करते जाएं, क्या मजा है कि वो कम हो, उल्टा वो ज्यादा पक्का हो जाता है। लेकिन मान खर्च किए फिर से जेब में हाथ डाले, निकलेगा फिर से? नहीं निकलेगा, दे दिया खत्म। लेकिन इल्म कभी खत्म नहीं होता है। अलबत्ता इल्म के सिलसिले में मशगला आदमी छोड़ दे तो गायब हो जाता है, इल्म भूल जाता है आदमी। लेकिन आदमी इल्म देता रहे, लोगों का सवाब उसको मिलता रहता है और इल्म जिंदा रहता है, बल्कि और पुख्ता हो जाता है। इसलिए इल्म के लिए तकलीफ उठाने के लिए हम हमेशा तैयार रहे। नंबर चार, इल्म के सिलसिले में मूड के हिसाब से इल्म हासिल नहीं करें। चमक दमक वाला इल्म या लोगों में कौन से इल्म का फैशन चल रहा है, कौन से इल्म से लोग अट्रैक्ट होते हैं, इस इल्म के चक्कर में नहीं पड़े, बल्कि वो इल्म हासिल करे जो इस पर फर्ज है, जो जरूरी है। बहुत सारे नौजवान क्या करते हैं, पीस टीवी पे देखा डिबेट, अब इसको भी शौक होता मैं भी डिबेट करना चाहिए, मेरे भी नीचे सब टाइटल्स आना चाहिए, पूरे आयतों की दलील और मैं बयान दे रहा हूं। अब कुरान पढ़ा नहीं, हदीस पढ़ा नहीं, क्या पढ़ना शुरू किया, गया बाइबल शुरू किया पढ़ना, कैथोलिक का बाइबल ला रहा है, प्रोटेस्टेंट का बाइबल ला रहा है, डुए वर्जन ला रहा है और क्या कुछ नहीं ला रहा, और बाइबल पढ़ रहा है। थोड़े दिन उससे भी उकताया
गीता लेकर आ गया, रामायण महाभारत, इसके इल्म में ही पूरा महाभारत चालू हो गया। सही अकीदा उसके पास नहीं आ रहा है, उसको तहारत के मसायल मालूम नहीं, उसको नमाज के मसायल मालूम नहीं है, लेकिन चूंकि देखा उसने फुला आलिम साहब है या फुला साहब है क्या श्लोक पढ़ते हैं, इसकी भी दिल में तमन्ना जागी कि श्लोक मुझको भी आना चाहिए। याद कर रहा बैठ के, सूरह फातिहा जरा सुनाओ, नमाज के लिए जरा इमामत को आगे, मेरे को नहीं आती इमामत, क्यों मेरे किरत सही नहीं है, तजवीद सही नहीं, और श्लोक कितना अच्छा पढ़ता था, श्लोक इतना अच्छा पढ़ता, कुरान नहीं आता तेरे को पढ़ने, बोले प्रैक्टिस पूरी उसकी किया मैंने। आप देखिए कई लोग ऐसे हैं, कई लोग, एक साहब कहने लगे, मौलवी साहब कहने लगे, एक नौजवान है ऑफिस में आया, एक आदमी उसको दावत देना चालू किया और श्लोक पढ़ पढ़ के सुना रहे, और आयत का हवाला देखिए मौलवी साहब से कहते आयत पढ़ो, उनको एक दो आयतें तो पढ़ी, उन्होंने उसके बाद गुस्सा आया उनको, कहा कि आप श्लोक याद किए, आयतें याद करना नहीं चाहिए, मुझको आयतें पढ़ने लगा रहे हो, खुद श्लोक पढ़ रहे हो। आपको चाहिए था कि पहले आप आयतों का इल्म हासिल कर लें, तो श्लोक पढ़ रहे हैं, बाइबल में ऐसा है, फुलाने में ऐसा है, अपना दीन जो हम पर फर्ज है पहले हम वो हासिल करें, फिर उसके बाद अच्छा खासा इल्म हमारे पास हो जाए तब आदमी उस इल्म की तरफ जाए, दूसरे दीनों का इल्म हासिल करे। ये बात की चीज है, बात की चीज है, वरना आदमी वो इल्म हासिल करे जिसका वो मुकल्लफ नहीं और वो इल्म छोड़ दे जिसका वो मुकल्लफ है, तो अल्लाह के हां ये आदमी पकड़ का जरिया बनेगा, इसकी पकड़ हो सकती है अल्लाह के नजदीक। तो इसके लिए बहुत जरूरी है कि एक आदमी इल्म में अहमियत के एतबार से इल्म हासिल करे कि कितनी अहमियत किस चीज की है। मसलन अब चलो ठीक है, सब छोड़ दिया, अब इस्लाम, इस्लाम में भी आदमी शुरू किया तो अब उसको अकीदा मालूम नहीं है, उसको नमाज वुजू इस्तिंजा नहीं मालूम, अब वो देख रहा उलमा में इख्तिलाफात क्या क्या हैं, और इमाम अबू हनीफा रहमतुल्लाह अलैह ने कितने मसलों में गलती की है, ढूंढ ढूंढ के निकाल रहा, हिदाया में पढ़ रहा, शुरू से पूरी हिदाया दुर्र मुख्तार सब पढ़ रहा है, क्यों उसको फाइट करना है। और उसको आप पूछें कि भाई वुजू कैसा करते जरा बताओ, बोले मौलवी साहब से पूछो जाके। हाँ इख्तलाफी मसले अगर हैं, गलतियों वाला इल्म मेरे पास है, सही क्या है उसका इल्म मेरे पास। तो बाज़ औक़ात तालिब इल्म जैसी हवा आती है उसके ताबे होता है, ऐसा नहीं होना चाहिए। देखिए ये सब प्रॉब्लम है, आप लोगों को मालूम होगा, मैं भी कभी इस जगह से गुजरा हूं, ऐसा लगता है आप लोगों हर आदमी को, हाँ मैं 1956 में ऐसा करता था। इल्म के लिए हम अल अहम फल अहम का कायदा याद रखें कि सबसे पहले वो इल्म जो जरूरी है, फिर उसके बाद, फिर उसके बाद, बाद औकात दूसरों को जो जरूरत है वो हम हासिल कर लेते हैं और हमको जो इल्म हासिल करना चाहिए वो हमारे पास होता है नहीं होता है, ऐसा नहीं होना चाहिए। हमारा अकीदा सही हो, तौहीद हमको मालूम हो, ईमान के अरकान का इल्म हमको हो, इस्लाम के वो अरकान जो हम पर फर्ज हैं जिनका अमल फर्ज है, जैसे तहारत है, नमाज है, या इसी तरह से रमजान आ गए रोजे हैं, या हज के लिए जा रहा हज है, मालदार है ज़कात है, या इसी तरह से हलाल और हराम है, तिजारत कैसे करना चाहिए, कौन सी डील हराम कौन सी हलाल, खानों में क्या चीजें हलाल है क्या हराम मालूम होना चाहिए। वो छोड़ के आदमी दूसरी चीजें मालूम करता रहे ये मुनासिब नहीं। बाज़ औक़ात आदमी उसको इतना पीएचडी हो जाता है कि उसको मालूम होता है नाक के नीचे रिवाज जो है उसमें कौन सा रावी ज़ईफ है, उसका नाम उसको मालूम होता है, लेकिन बहुत सारी बुनियादी बातें फुलां सहाबी का नाम नहीं मालूम होता है उसको, बहुत सारी बुनियादी बातें जो उसको मालूम होनी चाहिए वो नहीं मालूम होती हैं, लेकिन ऐसी चीजें जो उस पर फर्ज नहीं है जानना वो सब मालूम होता है उसको। तो इल्म में क्या करें, आदमी वो इल्म सबसे पहले हासिल करे जो उस पर फर्ज है। सबसे पहले क्या सीखना चाहिए, सीरत या इख्तलाफी मसाइल, सबसे पहले तौहीद, सबसे पहले तौहीद, फिर उसके साथ सुन्नत के जो भी मसाइल हैं अमली एतबार से आदमी वो मालूम करे, उसका इल्म हासिल करता रहे। इसलिए कि आप देखिए हमारी कब्र में हमसे पूछा जाएगा आपकी मस्जिद के मौलवी साहब क्या क्या गलती करते थे, पूछेगा अल्लाह फरिश्ता पूछेगा बताओ पूरी मिस्टेक्स की लिस्ट, बन ठहरो जेब में से निकाल के देता हूँ, वो तो कपड़े यही निकाल लेंगे। किसी की गलतियां हमसे नहीं पूछी जाएंगी, हमको हमारा दीन हमारे बारे में पूछा जाएगा। कयामत के दिन हमको हम किसके अमाल तोलेंगे, लाओ उसके अमाल लाओ उसके लाओ तोलेंगे,
हमारे अपने आमाल तुलेंगे, फिर या तो हमारा आमल सुन्नत के मुताबिक होगा या फिर बिदात या जहालत की बुनियाद पर होगा। तो सही इल्म हमारे पास अगर नहीं है तो आदमी गलती करेगा, और अहम इल्म सबसे पहले हासिल करना जरूरी है। बाद लोगों को छोटी छोटी किताबें पसंद नहीं रहती, ये देखिए बीमारियां हैं, बहुत सारी बता रहा हूं मैं, ये एक्सपीरियंस है हम लोगों को। किसी आदमी को पढ़ने का शौक है बहुत, बोले मैं बहुत पढ़ना चाहता हूँ, इल्म हासिल करना चाहता हूँ, ठीक है, आप छोटी पतली 20 पेज की किताब निकाल के दी, वो देखता है ये क्या है, उसको कैसी चाहिए, उसको देखता है शेल्फ में वो मोटी जो है ना, सबसे मोटी वो किताब मुझको पढ़ना है। क्यों? क्योंकि मैं छोटी मोटी किताबें पढ़ने वाला नहीं हूं, मैं मोटी किताबें पढ़ने वाला हूं। उसका दिल, उसकी सोच ये होती है कि बड़ी बड़ी किताब पढ़ने से ज्यादा बड़ा आदमी बनता है। हालांकि उलमा कहते हैं छोटी किताब आदमी पहले पढ़े, मोटी किताब आदमी बाद में पढ़े। क्यों? छोटी जल्दी खत्म होती, जल्दी समझ में आती, मोटी शुरू किया 50 पन्ने, फिर सफर में कहीं चला गया, कंपनी ने भेज दी, कई दिनों तक रहा, फिर कोई प्रोजेक्ट आ गया, लगा रहा 50 पन्ने, फिर भूल गया, पीछे वापस, फिर वापस से शुरू करेगा, फिर 50 पन्ने, फिर कुछ काम आ गया 100 पन्ने के बाद, वो जल्दी खत्म होती नहीं। तो तकमील अगर नहीं हो किताबों की, ये आदमी के दिल पर बोझ बन जाता है और इल्म के लिए रुकावट बनता चला जाता है। अधूरे काम इंसान के लिए बोझ बनते हैं, लेकिन कंप्लीट किया हुआ काम अगले काम के लिए रास्ता खोलता है। समझ में आ रही बात? एक किताब, छोटी किताब थी, आपने पूरी पढ़ ली, अच्छा लगता, कुछ तो हुआ मेरा काम पूरा। लेकिन एक मोटी किताब सर पे बोझ रहती है आपके, खत्म करना है उसको। फिर कुछ लोग कैसा है, जल्दी जल्दी लास्ट पेज पढ़ते हैं। कुछ लोगों की आदत क्या होती, किताब ली आखिरी पेज में क्या है उसमें। तो इस तरह से जो है किताबें खत्म कर देना ये मकसूद है नहीं, मैंने बहुत किताब पढ़ा, बुखारी 3 बार पढ़ा, ठीक है, पहली हदीस क्या है, आखिरी हदीस क्या है, बुखारी में क्या मिला आपको, कुछ याद नहीं, पढ़ा लेकिन मैंने जिंदाबाद, बुखारी खत्म किया आपने, बुखारी खत्म करके आपको सवाब मिलेगा पढ़ने का, लेकिन आपको फायदा क्या हुआ, इल्म याद है कुछ भी, कुछ नहीं। लेकिन एक हदीस अच्छे से आदमी समझ ले, एक आयत अच्छे से आदमी समझ ले, इसके पास इल्म है। आपका इल्म वो है जो आपके साथ दरिया में कूद सकता है, बाकी जो किनारे पे आपकी किताबें रखी हुई वो आपका इल्म नहीं है, वो आपका नहीं, वो आपकी प्रॉपर्टी है, वो आपका इल्म नहीं है। आप दरिया में कूदे अंदर से, आप अब नमाज के लिए खड़े हो गए, अब नमाज में सज्दा था वो है कि नहीं है, आप पीछे वाले को बोले सर किताब लाए बुखारी ला, उसको मसला देखना है सज्दा था वो है कि नहीं है, कर सकते नहीं कर सकते। अब आपके दिल में जो इल्म जमा है आप उसी की बुनियाद पर सोचोगे कि इस मसले में हदीस क्या है। आपका इल्म वो है जो आपके सीने में महफूज है। सिर्फ किताबें खत्म करना, कुछ लोगों को किताबें जमा करने का बहुत शौक रहता है, ये बुरी चीज नहीं, अच्छी चीज है, गलत चीज नहीं, लेकिन वो ये समझते हैं किताब घर में आ गई बस इल्म आ गया, उनको ऐसा लगता है इल्म आ गया अपने पास, तो किताब जम गई का मतलब इल्म आ गया, पढ़ने का शौक नहीं होता है, किताबें जमाने का ज्यादा शौक होता है। कुछ लोगों को नेट से डाउनलोड करते जाते हैं, न वो दर्स सुनते हैं न वो किताब पढ़ते हैं, डाउनलोड कर दिया अपने पास फोल्डर में आ गया खत्म, अपने पास इल्म आ गया। तो याद रखिए इल्म का जमाना अलग चीज है, किताबों का खरीदना अलग चीज है, उनका पढ़ डालना अलग चीज है, और उससे कुछ लेना अलग चीज है। और अल्लम गल्लम यहां वहां का कुछ पढ़ना नहीं, सबसे पहले वो पढ़े जो हमारे लिए मुफीद हो। अब आदमी किताबों की दुकान में गया और वहां देख रहा है नीली किताब, पीली किताब, गुलाबी, हरी किताब, तो बहुत अच्छी होती है। अब किताबें खरीदा, मोटी मोटी किताबें जमा कर लिया, अच्छी बात है, कोई गलत चीज नहीं है, लेकिन अब पढ़ने की तरतीब क्या है, पढ़ने की तफसीर इब्ने कसीर शुरू कर दिया, या बड़ी कोई किताब लाया उसको पढ़ना शुरू कर दिया, अलविदा व निहायत, और ये किताब उर्दू में भी ले लो, अलविदा व निहायत पढ़ना शुरू कर दिया, मोटी मोटी किताबें पढ़ रहा है, बुनियादें उसकी सही नहीं हुई अभी तक, अकीदा उसका सही नहीं हुआ अभी तक, और वो फिक्र में या इस तरह की मोटी मोटी किताबें पढ़ रहा है, फायदा नहीं होगा। उलमा से पूछे मैं कौन सी किताब पढ़ूं, बोलेंगे जाओ अल उसूलुस सलासा पढ़ो, अल अरबाउन नवविया पढ़ो, या फुलानी किताब पढ़ो, अकीदतु अहले सुन्ना वल जमा पढ़ो। अब किताब ली, पढ़ना शुरू किया, मुश्किलात पेश आई, उलमा से पूछा, उसको पक्का कर लिया। इससे बेहतर आलिम को दर्स दे एक छोटी किताब का, तालिब इल्म अदब के साथ पूरी किताब सुने, सीखे, पूछे, समझे, सबसे अच्छा तरीका यह। सहाबा की तारीख आप देखें,
थोड़ा थोड़ा पढ़ते थे, 10 आयतें सीखते थे, जब तक कि वो पक्की नहीं होती थी अगली 10 नहीं लेते थे। हमारे यहाँ कैसा है, पूरा कुरान पढ़ लिया, पूरी बुखारी पढ़ लिया, ये समझते कि बस अपने को इल्म आ गया। इतना जल्दी इल्म आता नहीं है। इल्म अपना थोड़ा आपको तब देगा जब आप अपना पूरा उसको देते हो। जब आप अपना पूरा इल्म को दे देते हो, इल्म अपना थोड़ा आपको देता है, इतने जल्दी नहीं आता इल्म। और जितने जल्दी आता है अक्सर उतना जल्दी भूल भी जाता है आदमी। थोड़े दिन में आप देखिए भूल जाता है आदमी बहुत सारी बातें। तो बहरहाल इल्म के बारे में तरतीब और अहमियत का लिहाज करते हुए इल्म हासिल करें। अबू इसहाक अल हुवैनी अपने शेख अलबानी के शागिर्द हैं, शेख नासिरुद्दीन अलबानी के शागिर्द हैं। अपने एक दर्स में उन्होंने एक बात कही, उनका दर्स है अज़्ज़का, अकलमंदी। कहते थे अव्वलु दरजाति ज़कारी अन्न तालिब अल इल्म यबदा बिल अहम फल मुहिम। के अकलमंदी के दर्जात में से, लेवल में से सबसे पहला लेवल ये है, पहला दर्जा ये है कि तालिब इल्म सबसे पहले अहम तरीन इल्म हासिल करे, फिर उसके बाद और इल्म हासिल करे जो इससे थोड़ा कम अहम हो, यानी कम अहम बाद में और ज्यादा अहम पहले। इस तरतीब से इल्म हासिल करना चाहिए। हमारे यहाँ बहुत सारे लोग, आप देखिए फिकही मसाइल में बहुत इल्म उनको होता है, अकायद में कोरे होते हैं, ऐसा भी होता है। यह इख्तलाफी मसाइल में बहुत चैंपियन होते हैं और उलमा से हुज्जत मुनाजरा करने का बहुत शौक होता है उनको, लेकिन बुनियादी उलूम दीन के उनको मालूम नहीं होते हैं, बुनियादी उलूम नहीं मालूम होते हैं। बाद आदमी जाता है देख के, यह हदीस ज़ईफ है, ठीक है, आलिम साहब के पास जाता है, आलिम साहब आप यह हदीस ज़ईफ है। अब आलिम साहब को मालूम है इसको कैसा पकड़ना है, हनफी आलिम है। वो पूछता है ठीक है ज़ईफ है, तो कौन सा रावी इसमें ज़ईफ है। अब इन्होंने तो ये सोचा भी नहीं, अब ठीक है रावी बाद में देखें, पहले सनद तो बयान करो। अब ये उससे बड़ा मसला है, सनद मालूम नहीं। अच्छा बता भी दिया फुला रावी ज़ईफ है, बताइए किस किसने ज़ईफ कहा, किस किताब में है। अब ये तो कभी सोचा ही नहीं। तो हम भी बाज़ औक़ात लोगों से जीतने की खातिर अधूरे इल्म को अपने लिए काफी समझने लगते हैं, ऐसा नहीं होना चाहिए। बेसिक इल्म हासिल करें, उसके बाद आगे का इल्म हासिल करें। इब्नुल जौज़ी रहमतुल्लाह फरमाते हैं वलव इत्तसअल उम्र लिमारिफतिल कुल्ली काना हसना, अगर उम्र बहुत लंबी होती कि सारा इल्म हासिल किया जाए कितना अच्छा होता है। बहुत लंबी उम्र है सारा इल्म आ जाएगा कितना अच्छा होता है। वलाकिन अल उम्र कसीर, लेकिन उम्र बहुत छोटी है, थोड़ी है। फयंबगी ईथारुल अहम वल अफ़ल, तो आदमी को चाहिए कि वो अहम और अफजल इल्म को पहले हासिल करे। कितनी अकलमंदी है, आपको अगर कोई खजाने में छोड़ दिए और वहां पर हजार हजार के भी नोट हैं, पांच पांच के भी हैं, और हीरे जवाहरात भी हैं, और डिब्बे डुब्बे भी वहां पे, आप क्या करेंगे, बड़े बड़े डिब्बे देख के लाएंगे कि कार्टून्स कितने सारे हैं, लो खाली बाद में काम आएंगे, क्या करेगा आप, छोटे छोटे हीरे पहले उठाएगा, बोलेंगे छोटा है लेकिन बहुत काम का ही है। तो आप साइज के हिसाब से लाएंगे नहीं, आप उसकी क्वालिटी के हिसाब से लाएंगे। आदमी कम वक्त में उसको कहा जाए कि लो पांच मिनट में कितना लेने का, कैसा दीवाना हो जाएगा आदमी, कैसा समेटेगा, पहले देखिएगा क्या इंपॉर्टेंट है, पहले देखा जेब में डालेगा, ऐसा नहीं करेगा कि पूरा किसी भी दोनों हाथ से ले ले, कुछ भी उठा के बाहर आके देख रहे तो पूरे फाइल है, तो कागजात आ गए, ये बिल है पूरे, इलेक्ट्रिसिटी के बिल उठा के लाए। तो आदमी कैसा करेगा, एकदम कुछ भी नहीं उठाएगा। आदमी सोचेगा क्या इसमें सबसे ज्यादा कीमती है, कौन सा महंगा है, महंगा महंगा पहले उठाएगा और बाद का छोटा कम कीमत छोड़ देगा। तो जब आदमी को सब नहीं लेना है और थोड़ा लेना है तो वो देखे कि सबसे अहम क्या चीज है, सबसे अहम क्या चीज है। तो इल्म के एतबार से आदमी को चाहिए कि अल अहम फल मुहिम, इसका इसकी तरतीब याद रखिए। ये तलबी से इबलीस में इब्न जौज़ी कहते हैं। इसी तरह से शेख उसैमी रहमतुल्लाह फरमाते हैं यंबगी लितालिब इल्म अन यहरिस अला जमअल कुतुब वलाकिन यबदा बिल अहम फल अहम। कहते हैं तालिब इल्म के लिए बहुत अच्छी बात है और मुनासिब है कि वो किताबों के जमा करने की हिर्स रखे, लेकिन उसको ये भी चाहिए कि सबसे अहम, फिर उससे कम अहम, फिर उससे कम अहम, इस तरतीब से किताब जमा करे, इस तरतीब से इल्म हासिल करे। तो खुलासे कलाम ये कि इल्म के लिए याद रखे
कि तरतीब में सबसे पहले अहम तरीन चीजों का इल्म हासिल करे। ऐसा ना हो कि अकीदे में बिल्कुल कोरा है लेकिन बाकी सारी चीजों में हुज्जत वाले इल्म में नंबर एक पर है, पूरे गांव में पहचाना जाता है, हुज्जत हुई तो उसको फोन करो लेकिन अकीदा उसको मालूम नहीं मालूम। नंबर पांच, इल्म में तदरीज और इत्कान का ख्याल रखना। क्या मतलब है? इल्म की हिर्स अच्छी चीज है और इल्म हासिल करना अच्छी चीज है, लेकिन इल्म को थोड़ा थोड़ा करके पक्का करते हुए आगे बढ़ना जरूरी है। मसलन आपके सामने खाना रखा गया और खाना आपको बहुत पसंद है, आपके सामने अच्छे से अच्छा खाना बिरयानी आपको बहुत पसंद है आपके सामने रखा। अब आप क्या करते हैं उसको? आप उसको एक लुकमा, दो लुकमा, तीसरा, चौथा, एक एक लुकमा उसको खाते हैं। आपको बहुत पसंद है का यह मतलब नहीं कि आप पूरा एक साथ मुंह में डाल लेंगे, नहीं, आप एक लुकमा लेंगे, उसको चबाएंगे, निगलेंगे। अगर ऐसा आप नहीं करेंगे तो आपको किसके पास जाना पड़ेगा? डॉक्टर के पास जाना पड़ेगा, होटल से सीधा डॉक्टर। क्यों? इसलिए कि आपने खाया अपनी पसंद की चीज, लेकिन तरीका कौन सा था? तरीका एकदम गलत था। बाद औकात बहुत ज्यादा इल्म तरतीब के बगैर, मुअल्लिम के बगैर, सही तरीके के बगैर, उसूल और ज़वाबित के बगैर एकदम आदमी हासिल करे तो परेशान हैरान हो जाता है, उसको समझ में नहीं आता क्या करूं, इतने सारे इल्म कम है। कुछ ऐसी चीजें पढ़ लेता है आदमी जो उसकी समझ के बाहर होती है, लेकिन अगर वो तरतीब से हासिल करता तो उसको आता, उसको समझता। तो इल्म के एतबार से आप याद रखें, तदरीज थोड़ा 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 करके इल्म हासिल करें, उलमा से, मुअल्लिमीन से थोड़ा थोड़ा इल्म करके हासिल करें, पहले अहम और थोड़ा, फिर उससे बढ़ते बढ़ते पुख्ता पुख्ता होता चला जाए। आप सोचिए कुरान करीम की जो सूरतों का नुज़ूल हुआ, जिन सूरतों का नुज़ूल हुआ, पहले छोटी छोटी सूरतें नाजिल हुई, उसके बाद बड़ी बड़ी सूरतें, बड़ी बड़ी सूरह मायदा, ऐसी बड़ी बड़ी सूरतें भी बाद में नाजिल होने लगी, लेकिन शुरुआत में अल-क़ारिआतु मल-क़ारिआ और एकदम छोटी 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 सूरतें नाजिल हुई। तो इब्तिदाए इल्म में आदमी थोड़ा इल्म ले, उसकी आदत डाले, उसमें पुख्ता हो और फिर बढ़ाता चला जाए अपनी क्वांटिटी को। एक आदमी को पहलवान बनना है, बहुत बड़ा पहलवान बनना है, उसको पूरा घी का डब्बा एक साथ खा सकता है? वो नहीं कर सकता है। पूरे गया क्लब के अंदर, देख रहा है इतने बड़े बड़े, देख रहा है वो इतना बड़ा बड़ा उठा रहा है, बोले मुझको इससे ज्यादा बड़ा बनना है, उससे बड़ा कुछ उठाएगा, कहां पहुंचेगा? पूरी हड्डियां टेढ़ी हो जाएंगी, है कि? उसको क्या चाहिए था? उसको इंस्ट्रक्टर क्या कहेगा? इधर आओ, वो जो छोटा छोटा दिख रहा है ना, पहले वो उठा, उसके बाद में जब तुमको उसकी आदत होगी, तुम्हारे हाथ पांव उसके लिए सही हो जाएंगे, तब जाके तुम ये बड़ा उठा सकते हो। तो तुमको कैसे आना पड़ेगा? ग्रेजुअल। पहले दिन से आया आदमी, आज मैं अहले हदीस होता हूं, मुझको अस्मा और रिजाल का इल्म सिखाओ। कब सिखाना उसको अस्मा और रिजाल का? रावी ज़ईफ क्यों होता है उसको बाद में सीख, आदमी काफिर क्यों होता है इसको पहले सीख। समझ में आएगा? रावी ज़ईफ होता बाद की चीज, उलमा है उसके लिए, बाद में तू भी सीख ले, लेकिन पहले ये सीख कि आदमी इस्लाम से निकलता क्यों है, मुशरिक क्यों होता है, काफिर क्यों होता है, पहले ये ज्यादा जरूरी है। तो आदमी की अकलमंदी ये है कि वो जरूरी इल्म को पहले हासिल करे और थोड़ा पहले इल्म हासिल करे, बढ़ते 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 अपनी कैपेसिटी बढ़ाता चला जाए। फिर उसके बाद ऐसा भी होता है आदमी 300-300 पेज एक दिन में पढ़ लेता है और उसको तकरीबन बातें याद होती है, वो बराबर सफात निकाल के देख सकता है मैंने क्या किधर पढ़ा है। कब होता है ये? पहले दिन ही होता है। खुशी खुशी चलो इब्ने तैमिया की 37 जिल्दें फतावा इब्ने तैमिया की, और मेरे को फतहुल बारी बहुत अच्छी लगती, बुखारी की शरह 14 जिल्दें उसकी, वो भी अरबी में। आदमी का शौक अपनी जगह है, लेकिन शौक के ताबे आदमी ऐसा नहीं हो कि उल्टा सीधा कुछ भी करना शुरू करे। सबसे अच्छी चीज ये है कि उसके सर पर कोई मुअल्लिम हो जो उसको बताए क्या करना है, क्या नहीं करना है, कैसा करना है। इसलिए कि जो आदमी मुअल्लिम की मातहती में कुछ करता है, ये आदमी सही करता है, वरना बहुत सारे लोग बाद में जाकर अधूरे इल्म की वजह से खुद भी गुमराह होते हैं, दूसरों को भी गुमराह करते हैं। हम तकलीद की दावत नहीं देते हैं, उलमा के हम मुकल्लिद नहीं हैं, लेकिन हम उलमा से मदद लेने, उनकी रहबरी में पढ़ने, सीखने, दलाल लेने के मुनकिर नहीं है। हमारा क्या हो जाता? या तो आलिम का मुकल्लिद या तो आलिम का दुश्मन। आलिम आलिम वालिम कुछ नहीं,
बुखारी मुस्लिम। आलिम की जरूरत क्या है? अपने पास बुखारी मुस्लिम है, अरबी में भी है, उर्दू में भी, इंग्लिश में भी, तीन तीन बुखारी है। लो ये तो ट्रिपल बुखारी हो गए। इसका मतलब क्या, ये आलिम का बदल, किताब आलिम का बदल नहीं बन सकती है। किताबों का करना क्या, आदमी के पास कंप्यूटर आ गया, उसका करना क्या, ये भी तो मालूम होना चाहिए ना उसमें। इल्म है उसमें, किताबों में इल्म है, कैसे हासिल करें? तदरुज के साथ में, ये बहुत जरूरी है। इसके लिए थोड़ा थोड़ा करके इल्म हासिल करें। मिसाल के तौर पर इमाम अल बुखारी रहमतुल्लाह फरमाते हैं, ويقال رباني الذي يربي الناس بصغار العلم قبل كباره, कि रब्बानी आलिम वो है जो लोगों की तरबियत इस तौर पर करे कि उनको छोटा इल्म बड़े इल्म से पहले दे। सही आलिम कौन है? माँ बाप क्या करते, खा हड्डी खा, पैदा हुआ अभी, मुंह में दांत नहीं बिचारे के, मुस्कुराए तो कुछ दांत, एक भी हाथ डाल के ढूंढे तो एक भी दांत नहीं मिले, बिल्कुल नैना पे गया है, कुछ नहीं मुंह में। अब उसको क्या पहले खिलाएंगे? अल्लाह ने कैसा निजाम रखा, यहां बच्चा पैदा हुआ, वहां मां के सीने में उसके लिए उसकी गिज़ा मौजूद है, दूध पिए गए, अभी इसका पेट थोड़ा सा लाइट लाइट है, खाली खाली आया, नया है एकदम, अभी इसको क्या है, रीसेट हुआ है, अभी से चालू होगा इसका खाना। फिर उसके बाद थोड़ा थोड़ा आदमी अनाज बच्चा खाना शुरू करता है, उससे पहले अनाज खिलाओ, आप देखो आपको धुलवाना बार बार पड़ेगा उसको, है कि नहीं? पखाना कर देगा, डॉक्टर से पूछो आप उसको, उसका पेट हजम नहीं कर सकता है उसको। फिर धीरे धीरे अनाज खाता है, फिर एक आदमी माँ देती है उसको, ये खा बेटा, वो देखता है उसको क्या है, बोटी, चबाता है, खींचता है, खेलता है, खाता है, धीरे धीरे उसका पेट, उसके उसकी आदत उसको होती है। हम पहले बोटी हड्डी सब कुछ खाना चाहते हैं, बाद में आएगी बोटी, बोटी बाद में आएगी, पहले हम अपने हाजमे के एतबार से इल्म लें, वरना बहुत सारे लोग घबरा जाते हैं, ये क्या इतना डेंजर दीन, ये क्या इतना मुश्किल, ये तो कुछ भी समझ में नहीं आ रहा, दीन आसान है बोलते, ये क्या है इतना मुश्किल, एक हदीस के लिए इतनी सनदे, उसके तुरुक भी, तुरुक में रावी भी इतने सारे, एक रावी हो दर्जन भर सनद में आ रहे हैं, एक एक को चेक करने के लिए आधा घंटा, ये तो पूरे 12 हो गए, 12 घंटे, 12 पूरे बच जाएंगे इसके, तेरा काम है नहीं ये, तू क्यों पढ़ा इसके अंदर, तेरा काम नहीं। आदमी जाए हमदर्दी के साथ किसी का ऑपरेशन करने के लिए, अब सब देखा वहां पे और उसको खोल दिया, घबरा के चक्कर आके गिर जाएगा वहां पे, जिसका काम है ही नहीं, वो डॉक्टर का काम है। हाँ, ये अगर ट्रेनिंग लेता होते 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 ये भी कर सकता था, क्योंकि वो भी इस जैसे ही थे पहले, लेकिन ट्रेनिंग ली उन्होंने, अब काम कर सकते हैं। साइकिल चलाते चलाते अचानक प्लेन में चला गया, बोले प्लेन में चला सकते, चलाना है ना, और क्या है, ट्रक ड्राइवर है, प्लेन में बैठ गया, बोले प्लेन ट्रक की ही दिखता है, वो भी इंजन पे चलता है, ये भी इंजन, बस वो जमीन पे चलता है, हवा में चलता है, और क्या है, परिंदा उड़ सकता तो प्लेन क्यों नहीं उड़ सकता, वो बड़ी बात नहीं, अल्लाह चाहे तो सब हो सकता है, ठीक है, उड़ा उड़ा सकता है, नहीं उसको सीखना पड़ता है। बड़ा इल्म बुरा नहीं है, लेकिन बड़े इल्म के लिए पहले छोटा इल्म सिखाना सही है। छोटा जिसके पहाड़े पक्के नहीं हो, मल्टीप्लीकेशन कर सकता है, जिसको टेबल्स याद नहीं है, है ना, 2 × 2 याद नहीं है उसको, और उसको बड़े बड़े आप मल्टीप्लीकेशन के, यानी मैथमेटिक्स की ये चीजें दे दें, नहीं कर पाएगा, डिवीजन नहीं कर पाएगा सही ढंग से। तो जो आदमी बुनियादी ABCD नहीं आता उसको, अलिफ बा ता नहीं आता उसको, अब उस आदमी को आप किताबत के लिए खड़ा कर दें, उसको आप पढ़ने के लिए खड़ा कर दें, वो नहीं पढ़ सकता है। तो एक आदमी को बड़े इल्म से पहले क्या करना चाहिए, छोटा इल्म सीखना चाहिए। और वाकई देखा जाए तो बाद औकात छोटा इल्म बड़े इल्म से ज्यादा अहम होता है। क्यों? इसलिए कि बड़ा इल्म इससे पहले हासिल कर ही नहीं सकता, इसके बगैर आ ही नहीं सकता। जिसको अलिफ बा ता नहीं आता, बोले अलिफ बा ता नहीं, हमको डायरेक्ट कुरान चाहिए, अच्छा उसको अलिफ बा ता सीखे बगैर कुरान पढ़ना आएगा, बोले हम अलिफ बा ता वाले नहीं, क्या समझे आप हमको। मौली साहब के पास गया, बोले मौली साहब कुरान हदीस जिंदाबाद, मैं कुरान सीखना चाहता हूं। तो मौली साहब बोले ठीक है बैठो, आप कौन से मीडियम से पढ़े, इंग्लिश, ठीक है ये लो अलिफ बा ता, बोले क्या दिया, मुझको कुरान सीखना है। मौलवी साहब क्या बोलेंगे, कुरान ही सिखा रहा हूं, लेकिन कुरान इसके बगैर आपको सीखने आएगा, आप जब तक अलिफ बा नहीं पढ़ोगे तब तक के कुरान नहीं पढ़ सकते। तालिबे इल्म की शुरू में जल्दी नहीं आता है,
और अक्सर औकात मुअल्लिम को तालिब इल्म अपना दुश्मन समझता, मेरे को पीछे रख रहे ऐसा समझता है कि बड़ी किताब मुझको देते नहीं है, मुझको ज्यादा आगे का इल्म दे रहे नहीं है। क्यों? उनको मुअल्लिम को मालूम होता है इसको पहले यह पक्का होना चाहिए, इसके बाद इस पर जा सकता है। जो आदमी ये मरहला पार कर ले वही आदमी वाकई आलिम बनता है, कि जो अपने आप को मुअल्लिम के ताबे करे कि हमको ये बताओ क्या पढ़ना चाहिए, पहले ये पढ़ना चाहिए, वो पहले पढ़ ले, जैसा वो बताता है वैसा पढ़ता चला जाए, एक दिन आएगा कि उसको इसकी जरूरत नहीं पड़ेगी, वो खुद से इतना इल्म हासिल कर लेगा कि अब वो खुद लोगों को रहबरी दे सकता है, खुद लोगों को पढ़ा सकता है। कितने बड़े उलमा हैं, क्या उनके उलमा उनके मालिमी नहीं थे, उनके उस्ताद थे, कहां से शुरू किए उन्होंने, अलिफ बा ता यहां से शुरू किए। लेकिन आज इतने बड़े बड़े उलमा हैं कि आज आलमी सतह पर फतवा दे रहे हैं, उनकी शुरुआत आप सोचिए कहां से हुई थी, उनकी शुरुआत भी कहां से हुई, अलिफ बा ता से हुई थी। तो आदमी क्या करे, इल्म में तदरुज ग्रेजुअल, पौधे से पेड़, पौधे से पेड़ बने। बच्चा पैदा होते ही भागना शुरू करता है? नहीं, पैदा होने के बाद में छोटा होता है, बढ़ते बढ़ते बड़ा बड़ा इंसान बन जाता है। तो अल्लाह का कायदा नेचर में तदरुज का है, स्टेप बाय स्टेप, ग्रेजुअल इंप्रूवमेंट एंड इंक्रीज, धीरे धीरे बढ़ता है, एकदम धप से कुछ बड़ा काम नहीं हो जाता है। इसलिए हम भी इल्म के सिलसिले में इससे बचे। इसलिए शेख उसैमिन रहमतुल्लाह फरमाते हैं कि अल असालीब लितलब अल इल्म अन यबदा अल इंसान बिसिगार अल इल्म क़ब्ल किबारिही, कि इल्म के हासिल करने का अंदाज, सही अंदाज यह है, सही तरीका यह है कि एक आदमी बड़े इल्म से पहले छोटा इल्म हासिल कर ले। लियसअदा इला सतही मिन असफल दरजी, कि वो इमारत की सतह पर अगर जाना चाहता है, छत पे जाना चाहता है, तो वो निचली सीढ़ी से शुरू करे। फयबदा मसलन बिलकुतुब मुख्तसरा, कहते मसलन आदमी छोटी छोटी किताबों से शुरू करे, छोटी किताबों से शुरू करे। कोई आदमी उसको छत पे जाना है, वो सीढ़ी से जाएगा क्या, कूद के छत पे डायरेक्ट चला जाता है? नहीं, जाना उसको टॉप पे है, लेकिन टॉप पे जाने के लिए शुरुआत कहां से करनी पड़ती है? टॉप से, बॉटम से, तो नीचे से ही उसको ऊपर जाना पड़ेगा। तो इस कायदे को याद रखें। मिसाल के तौर पर अल्लाह ताला ने कुरान के ताल्लुक से बात बयान की कि अल्लाह ने कुरान को भी एकदम से नाजिल नहीं किया, बल्कि थोड़ा थोड़ा करके नाजिल किया। अल्लाह ताला फरमाता है وقال الذين كفروا لولا نزل عليه القرآن جملة واحدة, इनकार करने वाले कहते हैं कि ये कुरान पूरा का पूरा एकदम से नाजिल क्यों नहीं हुआ, पूरा एक साथ आना चाहिए। अल्लाह को क्या इल्म नहीं है, नऊज़ बिल्ला, सब तो मालूम है, क्या जरूरत है एक साथ पूरी किताब देने का था, एक साथ पूरा देना चाहिए था। لولا نزل عليه القرآن جملة واحدة, ये पूरा का पूरा कुरान एक साथ एकदम से नाजिल क्यों नहीं हुआ। कदालिक, हमने ऐसा ही इसको नाजिल किया है, थोड़ा थोड़ा करके। क्यों? लिनुसब्बित बिही फुआदक, ताकि आपके दिल को हम मजबूती अता करें। वरत्तलनाहु तरतीला, और हमने इसको थोड़ा थोड़ा करके ही आपको अता किया है, पढ़कर सुनाया है। वला यातूनका बिमसलिन इल्ला जिनाका बिलहक व अहसन तफसीरा, और कोई भी मसला आपके सामने जब ये लेकर आते हैं मुशरिकीन कुफार मुनकिरीन, तो हम हक उसके बदले में उसके जवाब में ले आते हैं और उस मसले की बेहतरीन तफसील आपको सुना देते हैं, आपके सामने ले आते हैं। यानी कोई भी प्रॉब्लम, कोई भी सवाल, कोई भी कंफ्यूजन, कोई भी एतराज वो लेकर आते हैं, तो जैसे वो एतराज लाते हैं हम उसका जवाब उसी वक्त भेज देते हैं। तो जैसे एतराज आएगा जवाब आएगा, थोड़ा थोड़ा करके कुरान अल्लाह ताला ने नाजिल किया है। तो आप सोचें कि कुरान सबसे बेहतरीन किताब है, अल्लाह ताला की किताब है, इसमें इल्म है, लेकिन अल्लाह ने इस इल्म को यकलख्त एक साथ भेज दिया? नहीं, थोड़ा थोड़ा करके अल्लाह ने ये इल्म दिया है। तो इल्म का कायदा यह है कि जैसे खाना थोड़ा थोड़ा खाने से अच्छी तरह से हजम होता है और फायदा बनता है, वैसे इल्म भी थोड़ा थोड़ा करके ही हासिल किया जाता है। तो ये पांचवी चीज थी, इसको याद रखें। अपने आप को किसी मुरब्बी और मुअल्लिम के ताबे करें और थोड़ा थोड़ा इल्म हासिल करें, जितना पढ़ते चले जाएं उसको पक्का करें, जितना पढ़ते चले जाएं उसको पक्का करें। ऐसा नहीं हो कि आगे बढ़ रहा है पीछे का सब भूल रहा है, ऐसा नहीं होना चाहिए। छठी चीज तालिब इल्म के लिए है कि वो इल्म की इशाअत का हरीस रहे, इल्म को फैलाने की उसमें चाहत हो। ये नहीं कि इल्म हासिल कर लिया और अपनी दुनिया में मगन हो गया,
बहुत सारे मदारिस से फारिग तलबतुल इल्म फारिग हो जाते हैं, फिर अपने बिजनेस में ऐसे लगते हैं कि इल्म का और उनका गोया के कोई रिश्ता नहीं था। ऐसा नहीं होना चाहिए। एक आदमी कुछ दीन की चीजें सीखता है, उसके बाद न खुद उस पर अमल करता है, न खुद उसमें गौर करता है, न उसको ईमान का जरिया बनाता है, न तफक्कुह के लिए उसको इख्तियार करता है, न दूसरों की तरफ उस इल्म को पहुंचाकर सवाब का हकदार बनता है। वो इल्म उसके सीने में दफन, उसकी कब्र में चला जाता है। क्या फायदा हुआ है? कुछ भी फायदा नहीं, कुछ भी फायदा नहीं। कोई आदमी है मसलन, कोई आदमी अपना पैसा बहुत कमाया हुआ किसी अनजान जगह में दफन कर दे और किसी को नक्शा भी नहीं बताए, खुद भी उससे फायदा ना उठाए, मर जाए, क्या कहेंगे आप उसके बारे में? क्या आदमी, इतना अच्छा खजाना था, या तो खुद इस्तेमाल करता या तो किसी को रास्ता तो बताता कि उससे फायदा उठाता। खुद भी इस्तेमाल नहीं किया, किसी को दिया भी नहीं, कहीं दफन कर दिया और मर गया, क्या फायदा हुआ उसका? तो एक आदमी के पास अगर इल्म है, उस इल्म से खुद फायदा उठाए और उस इल्म को दूसरों तक पहुंचाए। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाया, लियुबल्लिग शाहिदुल गाइब, जो यहां पर मौजूद है वो उन लोगों तक मेरी बात पहुंचा दे जो यहां मौजूद नहीं है, गायब है, मौजूद नहीं है। फइन्ना शाहिदा आसा अन युबल्लिग मन हुवा औअ लहु मिन्हु, इसलिए कि अक्सर ऐसा होता है, बहुत मुमकिन है कि जो यहां मौजूद है वो किसी ऐसे तक इस बात को पहुंचा दे जो ज्यादा उस बात को महफूज रखने वाला, समझने वाला हो। सकता है इसकी समझ में इतनी ज्यादा बात ना आए, हो सकता है इससे इतना ज्यादा वो फायदा ना उठाए, लेकिन ये किसी और तक उसको पहुंचा दे तो बहुत मुमकिन है उसकी जिंदगी बदल जाए, वो कई लोगों तक उस बात को पहुंचाने वाला बने, वो उसमें गौर करके कई मसायल इससे बात करे। आपके पास एक हदीस है, आप नहीं जानते वो एक हदीस किसी इंसान को शिर्क से निकाल सकती है, और अक्सर होता है ऐसा, अक्सर होता है। आदमी कई बातें करता है, एकाध बात उसकी ऐसी होती है कि किसी आदमी के दिल को लग जाती है, उसकी जिंदगी बदल जाती है। वो बात आप अपने पास क्यों रखे? जेब में बीज रखेंगे कभी उगेगा? नहीं उगेगा। वो बीज जमीन में डालिए, जेब में रख के करेंगे क्या आप उसको? उसको जमीन में डालिए, लोगों तक पहुंचाइए, हो सकता है कोई आदमी उसकी जिंदगी उस बात से बदल जाए, हो सकता है वो किसी और तक पहुंचाए और एक आदमी की हिदायत रुकी हुई हो उस बात के पहुंचने तक, और आपकी बात उस तक पहुंचे, वो कलिमा पढ़े, तौबा करे, मर जाए, आपके आमाल नामे में आ जाए, वो भी जन्नत में चला जाए। तो इल्म को अपने तक रोक के रखना शराफत की बात नहीं है, ये खैरखाही की बात नहीं है, ये हमदर्दी वाला तरीका नहीं है, ये अकलमंदी का तरीका नहीं है, बल्कि आदमी जितना मुमकिन हो, जो भी दायरा उसका है, हिकमत और समझदारी के साथ, सब्र और अखलाक के साथ उस बात को दूसरों तक पहुंचाए। जो हदीस मैंने बयान की, इमाम बुखारी मुस्लिम दोनों ने रिवायत की है। इसी तरह से अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इल्म छुपाने का गुनाह बयान किया। आपने फरमाया, मन सुइला अन इल्मिन फकतमहु अलजमहु अल्लाह बिलजाम मिन नार यौम अल-क़ियामा। इमाम अहमद और अस्हाब सुनन अबू दाऊद तिर्मिदी और नसीब इब्ने माजा ने इसको रिवायत किया, और इसी तरह से हाकिम ने भी, कि जिससे इल्म की कोई बात पूछी गई और उसने उसको छुपा दिया, इल्म की कोई बात पूछी गई और उसने इल्म छुपा दिया, उसको कयामत के दिन आग की लगाम पहनाई जाएगी। जैसे दुनिया में इसने अपनी जबान को लगाम लगा रखी थी, उसी तरह से कयामत के दिन सजा के तौर पर उसको लगाम लगाई जाएगी। अल्लाह हम सबकी हिफाजत फरमाए। लेकिन ये उस सूरत में है कि इसके न बताने से पूछने वाले के दीन का हरज होता हो। हाँ, अगर ज्यादा जानकार मौजूद हो तो अफजल तरीका यह है कि आदमी ज्यादा जानकार के पास भेजते हैं कि मुझसे अच्छा ये बता सकते हैं। इसीलिए इब्न अब्बास रजी अल्लाह तआला के पास एक शख्स आया और अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की रात की तहज्जुद की नमाज के बारे में पूछा। उन्होंने कहा, मैं बताऊं इसके बारे में ज्यादा कौन अच्छा बताएगा? आयशा के पास भेजा। औ बिलअक्स, इन्हें एक दूसरे के पास सहाबा भेजा करते थे, एक दूसरे के पास सहाबा भेजा करते थे। तो इब्ने अब्बास, हालांकि देखिए आप अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ तहज्जुद पढ़ चुके हैं, मुस्लिम अगर आप देखेंगे तो आपको मिलेगा कि साथ में रात की नमाज पढ़ चुके हैं, लेकिन उन्होंने किसके पास भेजा? आयशा रजी अल्लाह तआला अन्हा के पास। क्या इनको नहीं मालूम था? मालूम था, लेकिन ज्यादा जानने वाले के पास भेजना ये ज्यादा बेहतर होता है बहुत सारे केसेस में।
हाँ जहां मौका हो आदमी देखे ये जाएगा तो नहीं, इसको बता देना जरूरी है भी है। तो इसलिए जो है मौका देखकर आदमी सही तरीका अख्तियार करे। तो छठी चीज ये मालूम हुई कि इल्म की इशाअत के लिए आदमी हरीस रहे। सातवीं चीज, दीन में बगैर इल्म के बात करने से बचे, बगैर इल्म के दीन में बात नहीं करे। इब्न मसूद रजी अल्लाह तआला फरमाते हैं, मन अलिम फलयकुल वमन लम यअलम फलयकुल अल्लाहु अअलम। जो इल्म की बात जानता हो वो लोगों से बता दे, बयान कर दे, और जो नहीं जानता हो वो कह दे कि अल्लाह ज्यादा बेहतर जानता है। जिसको मालूम नहीं है वो पूछने पर क्या कहे, अल्लाह बेहतर जानता है। فَإِنَّ مِنَ الْعِلْمِ أَن يَقُولَ لِمَا لَا يَعْلَمُ لَا أَعْلَمُ। इसलिए कि ये भी बात इल्म ही की है, ये भी इल्म है कि आदमी जिस चीज को न जानता हो उसके बारे में साफ कह दे कि मैं नहीं जानता। मैं नहीं जानता बोलने वाला जो आदमी हिम्मत से आंख में आंख डाल के बोले भाई मुझको नहीं मालूम है, ये आदमी वाकई बहादुर है। बुजदिल आदमी कौन है जो ये सोचे कि अगर मैं बोलता हूं उसको नहीं मालूम, ये सोचेगा इसको नहीं मालूम और मेरी इज्जत उसकी निगाह में घट जाएगी और इस वजह से अपनी तरफ से वो कुछ भी बना के बता दे, ये न सिर्फ ये कि बुजदिल इंसान है बल्कि ये मुजरिम इंसान है, ये दूसरों को गुमराह करने वाला इंसान है। तो आदमी में इतनी डेयरिंग होना चाहिए, नहीं जानना कोई गुनाह नहीं है लेकिन नहीं जानने के बाद बोलना, गलत बात बोलना ये गुनाह है। कि हर इंसान को कोई ना कोई बात नहीं मालूम होती है लेकिन वो आदमी अगर गलत बात बोल देगा वो गलत बात कई जिंदगियों को गलती पर डाल देगी और सबका गुनाह किस पर आएगा, इस पर आएगा। अल्लाह ताला कुरान करीम में फरमाता है, वला तकूलू लिमा तसिफु अलसिनतुकुमुल कज़िबा हाज़ा हलालुन व हाज़ा हराम। वला तकूलू लिमा तसिफु अलसिनतुकुमुल कज़िबा। और जिन चीजों से मुतालिक तुम अपनी जबानों से झूठ कहते हो कि ये हलाल है और ये हराम, तो ऐसा ना कहो। यानी जो तुम्हारे जी में आए अपने तौर पर किसी भी चीज को हलाल और हराम मत कह दिया करो झूठ अल्लाह पर घड़ते हुए। लितफ्तरू अलल्लाहिल कज़िब, और नतीजे में तुम अल्लाह पर झूठ बोलने के जुर्म में मुब्तिला हो जाओ। यहां पर लाम जो है ये नतीजे के तौर पर है, ये नीयत या सबब के तौर पर नहीं है कि नतीजा ये होगा कि तुम अल्लाह पर झूठ घड़ने वाले बन जाओगे। इन्नल्लज़ीना यफ्तरून अलल्लाहिल कज़िब ला युफ्लिहून। जो अल्लाह पर झूठ घड़ते हैं वो कामयाब नहीं होने के। मताउन कलील, थोड़ी सी पूंजी है जो मिल जाएगी, थोड़ा सा माल मता, थोड़ी पोजीशन, थोड़ी इज्जत दुनिया में मिल जाएगी, लेकिन वलहुम अज़ाबुन अलीम, उनको बहुत दर्दनाक अज़ाब अल्लाह की तरफ से तैयार है। उनके लिए क्या है, आखिरत में दर्दनाक अज़ाब है। तो जो अपनी अक्ल से अपने दिल से अल्लाह पर या अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर झूठ बांधते हैं उनके लिए जहन्नम की वईद अल्लाह उसके रसूल ने कही है। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं, इन्न कज़िबन अलैया लैसा ककज़िबिन अला अहद। मुझ पर झूठ घड़ना किसी और पर झूठ घड़ने की तरह नहीं है। मेरे नाम से कुछ भी झूठ बोल देना किसी और पर, किसी और के नाम से झूठ बोलने की तरह नहीं है। मन कज़ब अलैया मुतअम्मिदन फलियतबव्वअ मक़अदहू मिनन नार। जो जानते बूझते मुझ पर झूठ घड़े वो अपना ठिकाना खुद जहन्नम में बना ले, वो अपना ठिकाना जहन्नम में बना ले। ये बुखारी मुस्लिम की हदीस है। आपने देखा होगा कई लोग हैं उनको दावत का जज्बा इतना ज्यादा होता है कि तहकीक का जज्बा घट जाता है। दावत का जज्बा इतना ज्यादा होता है कि फिर वो चेक नहीं करते हैं, वो फिर जो जी में आए कहना शुरू करते हैं, अपने दिल से फतवे देते हैं हलाल हराम, और अपने दिल से कुछ भी बात साबित करने के लिए खास तौर से मुनाजरों में कुछ भी दिल से हदीस बना के बोल देते हैं, हाँ अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ऐसा कहा, शायद ऐसा कहा। शायद का मतलब वो ये समझता है कि इसको पासपोर्ट मिल जाता है कुछ भी हदीस बना के बोलने का। आयतें गलत पढ़ते हैं, हदीसें गलत बयान करते हैं और दिल में मालूम होता है कि मैं गलत पढ़ रहा हूँ। देखिए एक आदमी से भूल हो जाए पढ़ने में और बात है, आदमी भूलता इंसान है, लेकिन जान रहा है कि मैं अपने दिल से कुछ भी बना के बोल रहा हूँ, इससे कि इसको कहाँ से अरबी याद है, लेकिन मुझको नीम अरबी आती है और मैं अरबी बोल के हदीस कुछ भी पेश करूंगा सामने वाले पे ज्यादा इंप्रेशन पड़ेगा। अपनी तरफ से तोड़ जोड़ के अरबी अल्फाज बना के बोल दे, गुनाहगार होगा, जायज नहीं उसके लिए। इसलिए कि इल्म में तबय्युन जरूरी है, पक्का मालूम है तो ही बयान करना चाहिए वरना आदमी गुनाहगार होगा। तो ये सातवीं बात थी, दीन में बगैर इल्म के बोलने से परहेज करें। आठवीं चीज,
इल्म चाहे कितना ही बढ़ जाए, आदमी हमेशा इल्म के बढ़ाने की फिक्र रखे। ऐसा नहीं हो मैं तो सब पढ़ लिया हूं, अब आप लोग बच्चे लोग हो आप पढ़ो छोटी छोटी किताब, मैं मुझको कुछ पढ़ने के लिए बोलो मैं सब पढ़ चुका हूं, आप पढ़ने की कोई जरूरत है नहीं। आप किसी भी आलिम को लाके बिठाओ मैं उसको ढेर कर सकता हूं। ये जो ओवर कॉन्फिडेंस है ये आदमी के लिए, आदमी के इल्म के लिए मुजर है, इससे इल्म की बरकत उड़ जाती है, इल्म का फायदा उड़ जाता है। आदमी को हमेशा इस बात के लिए तैयार रहना चाहिए कि वो नए इल्म के लिए अपने सीने के दरवाजों को खोले रखें, अपनी तलब में बुढ़ापा आने न दें। आदमी बूढ़ा होना चाहिए लेकिन उसके इल्म की तलब बूढ़ी नहीं होना चाहिए, आदमी के इल्म की तलब हमेशा दिल में रहनी चाहिए। आप देखिए साहबा बूढ़े बूढ़े हो गए, 40 साल के बाद उन्होंने इल्म हासिल किया, और अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम नबी कब बने? 40 साल के बाद बने। उसके बाद आपने इल्म जो भी अल्लाह ने आपको अता किया आपके पास आया, और साहबा आपके साथ ही जो थे आप ही के करीब करीब की उम्र वाले थे, बूढ़े बूढ़े लोग वो इल्म हासिल करते थे। तो इल्म की तलब आदमी के अंदर हमेशा होनी चाहिए, वो इस धोखे में न रहे कि मैं तो बहुत जानकार हूं अब ज्यादा इल्म की मुझको जरूरत नहीं है। आप लोग इल्म हासिल करो, आप लोग नए लोग हो, मैं तो सब कुछ पढ़ चुका हूं और हर चीज दो दो बार पढ़ चुका हूं, तो आदमी जो है एकदम ठंडा हो जाता है, ऐसा आदमी का इल्म भी कच्चा हो जाता है, वो भूलने लगता है। अल्लाह ताला ने नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को हुक्म दिया और फरमाया वकुर रब्बी ज़िदनी इल्मा, ए नबी आप अल्लाह ताला से इन अल्फाज में दुआ कीजिए कि ए मेरे रब मेरे इल्म में ज्यादती अता फरमा, मुझको इल्म में बढ़ा दे। तो इल्म की ज्यादती की तलब में हमेशा आदमी को रहना चाहिए, हमेशा आदमी अपने दिल में तलब रखे। नबी और रसूल का मर्तबा है लेकिन इल्म में अल्लाह ताला हुक्म दे रहा है आप कहिए मेरे इल्म को बढ़ा दे। बहुत सारे लोग कहते हैं बहुत ज्यादा इल्म तो शैतान को भी था, बाद लोग कहते हैं ज्यादा इल्म आने से आदमी पागल हो जाता है या ज्यादा इल्म आदमी को गुमराह करता है। ज्यादा इल्म आदमी को गुमराह नहीं करता है, गलत तरीके से इल्म हासिल करना, बेढंगे तरीके से इल्म हासिल करना बगैर किसी रहबरी के आदमी को गुमराह कर सकता है। इसलिए आदमी इल्म हासिल करे और उलमा से और तदरुज के साथ, फिर ज्यादा इल्म आदमी के लिए और खैर का जरिया बनता है। इसी तरह से इब्ने मसूद रजी अल्लाह तआला फरमाते हैं वल्लाहि अल्लज़ी ला इलाहा गैरुहु, उस जात की कसम जिसके हाथ में मेरी जान है, मा उन्ज़िलत सूरतुन मिन किताबिल्लाह इल्ला अना अअलमु अयना उन्ज़िलत, कोई आयत अल्लाह की किताब में ऐसी नहीं है कि जो नाजिल हुई हो और मुझको मालूम ना हो कि वो कहाँ नाजिल हुई है। इल्ला वला उन्ज़िलत, यानी कोई सूरत ऐसी नहीं है कि जिसके बारे में मुझको मालूम ना हो कि वो कहाँ नाजिल हुई, मक्का में या मदीना में। वला उन्ज़िलत आयतुन मिन किताबिल्लाह इल्ला अना अअलमु फीमा उन्ज़िलत, और कुरान की अल्लाह की किताब में कोई आयत ऐसी नहीं है कि वो किस सिलसिले में नाजिल हुई है मुझको मालूम ना हो, मुझको सब मालूम है। ولو اعلم احدا اعلم مني بكتاب الله تبلغه الابل لركبت اليه, अगर मुझको अब भी मालूम हो जाए कि फुला मुझसे ज्यादा अल्लाह की किताब का इल्म रखता है और ऊंट अगर मुझको उस तक पहुंचा सकता है तो सवार होकर जरूर मैं उसके पास जाऊंगा। कुरान की हर सूरत के बारे में मालूम है कि वो कहां नाजिल हुई, हर आयत के बारे में मालूम है कि किस सिलसिले में नाजिल हुई, लेकिन फिर भी अगर कोई मालूम पड़ जाए कि उसको मुझसे ज्यादा मालूम है मैं उसके पास जाऊंगा। ये आदमी के दिल में जज्बा होना चाहिए कि वो इल्म में ठहरे नहीं। इसको इमाम अल बुखारी और मुस्लिम दोनों ने रिवायत किया है। इसी तरह से नौवीं चीज इसमें यह है कि इल्म के सिलसिले में आदमी थोड़े इल्म के बाद अपने को बड़ा न समझने लगे, इसलिए कि अपने को बड़ा समझना छोटा बनने की शुरुआत है। आदमी की हाइट घटना कब शुरू होती, जब अपने आप को वो बड़ा समझने लगता है। आदमी वाकई छोटा तब हो जाता है जब वो खुद अपने आप को बड़ा समझने लगता है। तो आदमी चाहे कितना ही इल्म उसके पास आ जाए, लोगों के लिए नहीं, भाई मैं तो कुछ भी नहीं हूं मैं तो नाचीज हूं, और कोई बोले ओ नाचीज भाई जरा इधर आओ, तो पलट के देखिए किसकी हिम्मत भी मुझको नाचीज कह रहा है। तो आप ही तो बोल रहे थे मैं नाचीज हूं, वो तो मैं कह रहा हूं ना, मैं कह सकता हूं आप लोग नहीं कह सकते। तो वाकई अपने आप को नाचीज नहीं समझता बल्कि बहुत भारी चीज समझता है अपने आप को। तो जबानी एतबार से बाज़ औक़ात आदमी तवाज़ो के कलिमात कह देता है
तवाज़ो की जगह जबान नहीं है, तवाज़ो की जगह दिल है। तवाज़ो की जगह किधर है? जबान है, दिल है। वाकई अपने दिल में अपने को छोटा समझे आदमी, अपनी कोई फजीलत दूसरों पे आदमी नहीं समझे, ये हकीकत है तवाज़ो की। ना कि जबान पे अपने आप को छोटा बना के आदमी बड़ा बनने की कोशिश करे। बाज़ों का तवाज़ो के अल्फाज बोल के आदमी, मैं तो बहुत तवाज़ो वाला हूँ, लोगों ने कितना बड़ा होके कितना छोटा समझता अपने आप को, और उनके दिल में इज्जत बढ़ जाती है उसकी। तो इसका मकसूद यही होता है कि मैं अपने आप को इतना छोटा बताऊं कि लोग मुझको सोचे इतना बड़ा होके भी इतना छोटा अपने आप को समझता है, कितना बड़ा आदमी है, यानी और हाइट इसकी। तो ये शैतान के हथकंडे हैं, ये नहीं होना चाहिए। वाकई अकेले में बैठ के आदमी जब सोचता है मैं बहुत छोटा हूं, ये छोटा है, ये बड़ा आदमी है। जो अकेले में बोलता है तू छोटा है, ये बड़ा आदमी है। इसीलिए अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं, इन अबगदकुम इलैया व अबअदकुम मिन्नी मजलिसन यौम अल-क़ियामति अफ़रतारून वल-मुतशद्दिकून वल-मुतफ़य्यिकून, कि तुम में सबसे ज्यादा मेरे नजदीक काबिल नफरत, नफरत के लायक, और क़ियामत के दिन मजलिस के एतबार से, जमा होने के एतबार से सबसे ज्यादा दूर मुझसे वो लोग होंगे जो अफ़रतारून होंगे, अल-मुतशद्दिकून होंगे, अल-मुतफ़य्यिकून होंगे। अफ़रतारून कौन है? जो बहुत ही बेहद बातें करने वाले बातूनी किस्म के लोग, जो अच्छी बुरी हर किस्म की बात करना उनकी आदत हो, जबान मुंह को झाग आने तक बात करने वाले, इतनी बात करने वाले कि इनकी बात से ये अपना मकाम लोगों में बनाना चाहते, बहुत बात करता है। दो, अल-मुतशद्दिकून, कि लोगों का मजाक उड़ाने वाले, उनकी बेइज्जती करने वाले। और अल-मुतफ़य्यिकून, सहाबा ने पूछा, क़ालू या रसूल अल्लाह क़द अलिमना अस-सरतारून वल-मुतशद्दिकून, हमको मालूम हो गया बेजा बातें करने वाले और यानी लोगों का दिल दुखाने वाली बातें करने वाले, बेइज्जती की बातें करने वाले, इनको तो हम पहचानते हैं। फमल मुतफ़य्यिकून, ये अल-मुतफ़य्यिकून कौन है? आपने फरमाया अल-मुतकब्बिरून, घमंडी किस्म के लोग, तकब्बुर वाले लोग, अपने को बड़ा समझने वाले लोग, दूसरों को हकीर समझने वाले लोग, ये क्या है? नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को सबसे ज्यादा नापसंद लोग, और क़ियामत में आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से सबसे दूर रहने वाले ये लोग हैं। अपने दिल में कभी अपने आप को बड़ा समझ के दूसरों को घटिया नहीं समझना चाहिए, दूसरों को घटिया नहीं समझना चाहिए। ये तिर्मिज़ी की हदीस है। इसमें कुछ बातें रह गई हैं, इंशाअल्लाह इशा के बाद एक छोटी सी मजलिस होगी, उसके बाद हम इसको मुकम्मल करेंगे। अल्हम्दुलिल्लाह वस्सलातु वस्सलामु अला रसूलिल्लाह व अला आलिही व असहाबिही व मन सार अला हुदा। ऐसे मैं समझता हूँ कि आज दिन भर के जितने दर्स हुए हैं उस पर सबसे भारी दर्स ये, क्योंकि नमाज से पहले एक दो लोगों ने मुझसे पूछा अभी और है क्या। और खुद मैं भी बैठा था तो मुझको भी थोड़ी जबकि आ रही थी। तो जाहिर बात है ये बहुत ही काबिले कदर चीज है, अल्लाह ताला इसको कबूल करे। और बहुत सारे लोग इसमें सफर से थक के आए हैं, और कुछ लोगों के लिए तो मैं समझता हूं उनका पेट चूहे का पिंजरा बना हुआ होगा, भूख लगी होगी और खाने का मुतालबा पेट कर रहा होगा। अल्लाह ताला हम सब के इस बैठने को कबूल फरमाए। और ऐसा होता है यानी बाज़ औक़ात कुछ मौज़ूआत लंबे हो जाते हैं और उसमें मवाद ज़्यादा होता है, टाइम ज़्यादा उसमें लगता है। तो बहरहाल इस चीज़ की हमको आदत डालना है। बाद आप सोचेंगे अभी तो अल्लाह यानी हमको मज़ीद तौफीक अता फरमाए। बाज़ औक़ात ऐसा होता है कि एक हदीस की सनद देखने के लिए तकरीबन 2 घंटे लगते हैं, सिर्फ सनद। एक एक रावी बाज़ औक़ात मिलता ही नहीं है। एक किताब में ढूंढो वो दूसरा रावी निकलता है, फिर उसी नाम का दूसरा कोई होता है उसको दूसरी किताब में ढूंढना पड़ता है। बाज़ औक़ात एक आयत की तफसीर है उसका एक असर कोई ऐसा मिलता है, फिर उसको आपको ढूंढना पड़ता है असल किताब में कहाँ है। तो यानी कंप्यूटर के दौर की बात कर रहा हूँ मैं, यानी इतना ज़्यादा वक्त बाज़ औक़ात एक चीज़ में लगता है। इल्म इंसान से तहम्मुल चाहता है, इल्म यानी बर्दाश्त इंसान से चाहता है। जिसमें बर्दाश्त हो उसका आधा काम हो गया,
उसके लिए इन्हें बहुत आसानी होती है। मैं इंशाल्लाह बताऊंगा कि इल्म के लिए क्या सिफात चाहिए, इख्तिसार के साथ इंशाल्लाह कल के दर्स में बताऊंगा। इब्न अल-जुवैनी ने यानी इल्म के ताल्लुक से कुछ बातें बताई हैं, एक शेर में बताई, मैं इंशाल्लाह उसको कल बताऊंगा। अकीलन तनालुल इल्म इल्ला बिसित्तिन, छह बातें उन्होंने बताई। बहरहाल तो नौवीं चीज हम देख रहे थे कि तालिबे इल्म में अकड़ नहीं आना चाहिए। थोड़ा सा इल्म आ जाने के बाद एक इंसान खुसूसन नासमझ लोगों के बीच में अपने आप को ऊंचा समझने लगता है। उसके पास अगर समझ लीजिए कुछ चीज़ें उसको दलीलें याद हों, कुछ किताबें वो पढ़ ले और कुछ लोगों को वो बहस में चुप करा दे, तो शैतान दूसरे तरीके से उसको गुमराह करता है। वो ये कि उसके दिल में डालता है कि तू भी कुछ है और तू आम लोगों की तरह नहीं है, तू स्पेशल इंसान है, तो अजीब इंसान है, तेरे जैसा शायद ही कोई पैदा हुआ हो। और न जाने अकेले बैठे बैठे आदमी क्या क्या सोचने लगता है। इंसान को चाहिए कि वो अपने कदमों को जमीन पर रखे और वो याद रखे कि वो एक आम इंसान है। वकाल इन्नी मिनल मुस्लिमीन, अल्लाह ने कहा दाई के लिए खास तौर से कि मैं आम इंसानों में से एक इंसान। तो अपनी खूबियों को जानना जरूरी है, लेकिन अपनी खूबियों पर निगाह डालने से जहाँ एक तरफ इंसान में शुक्र का जज्बा पैदा होता है, वहाँ पर फ़ख्र और तकब्बुर का जज्बा भी पैदा होता है। इसको बैलेंस करने के लिए अपने उयूब पर भी निगाह डालना चाहिए कि जब हम अपनी खूबियों को देखें अपने उयूब को भी देखें ताकि हम ज़मीन पे वापस आ जाएं। इसीलिए आप देखिए इबलीस ने कहा था अना खैरुम मिन्हु, ये उसके लिए मुसीबत बनी कि मैं आदम से बेहतर हूँ, अना खैरुम मिन्हु। तो ये अपने दिल में ये बात आना, जैसे मसलन आदमी देखे लोगों को रास्ते पे चलते चलते देखे मस्जिद से लोग बाहर निकल रहे हैं, सोचे इनमें से किसी को भी उतनी हदीसें याद नहीं होंगी इतनी मुझको याद है, अब दिल ही दिल में खुश हो रहा है, अरे क्या कुछ भी नहीं ये लोग, इनमें से कोई पकड़ के अगर पूछूंगा जवाब नहीं दे सकते मेरा, और ये सब मुझको पूछे मैं सबका जवाब दे सकता हूँ, कितना खुश। तो एक आदमी जो है इस तरह से फख्र की नफसियात में जीने के बजाय ये सोचे कि इतना इल्म मेरे पास है, अगर अल्लाह ताला इस इल्म का हिसाब मुझसे ले ले तो ये तो छूट जाएंगे, मैं पकड़ा जाऊंगा। तो ये जज्बात इंसान में होने चाहिए जो उसकी इसलाह करे। इसलिए कि देखिए शैतान अगर छुट्टी पे चला भी जाए तो नफ्स आपके साथ होता है, हमारा नफ्स बहुत बड़ा दुश्मन है और नफ्स लज्जत चाहता है, इंसान की बड़ाई चाहता है। अल्लाह हम सबकी हिफाजत फरमाए। तो तवाज़ु इख्तियार करे, तकब्बुर से बचे। इमाम शाफ़ी रहमतुल्लाह अलैह का बहुत ही उमदा जुमला है, कहते हैं अरफ़ा अन्नास क़द्रन, अरफ़ा अन्नास क़द्रन मन ला यरा क़द्रहु, लोगों में सबसे ज्यादा काबिल कदर इंसान वो है जो अपने आप को काबिल कदर नहीं समझे। लोगों में सबसे ज्यादा लायक इंसान वो है जो अपने आप को दूसरों के मुकाबले में लायक ना समझे। वह अकबर उन्नास फ़ज़लन मन ला यरा फ़ज़लहु, और लोगों में सबसे ज्यादा फजीलत वाला वो है जो दूसरों से अपने को अफजल नहीं समझे, दूसरों से अपने को अफजल नहीं समझे। इसको इमाम अल बैहकी ने रिवायत किया है शोबुल ईमान। पिछला एक कॉल मैंने जिक्र किया था जो उसमें हदीस के अल्फाज उसमें लिखे हैं कि अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, पेज नंबर 3 पे, पेज नंबर 3 पे मज़दाद अब्द इल्मन फज़दाद फिल दुनिया रग़बतन, मैंने वहां पे कहा था कि सलफ में से किसी का कॉल है मुझको याद आया, ये सुफियान इब्न उयैना रहिमहुल्लाह का कौल है। सुफियान इब्न उयैना ये बहुत बड़े मुहद्दिस गुजरे हैं, सुफियान अत्तौरी दूसरे हैं, ये सुफियान वो सुफियान इब्न सईद इब्न मसरूक हैं, और ये जो हैं ये सुफियान इब्न उयैना है, ये बड़े रुवात में से गुजरे हैं, बहुत बड़े मुहद्दिस हैं। और अगर आप तहजीब व तहजीब देखेंगे तो हाफिज़ इब्न हजर ने इनकी बहुत हिकमत के अक़वाल जिक्र किए हैं तहजीब व तहजीब में, ये किताब रावियों की। बहरहाल तो वो सुफियान इब्ने उयैना है, आयन से आता है, आयन या नून हा गोलता वाला। इमाम शाफी फरमाते हैं कि सबसे ज्यादा काबिल कदर इंसान वो है जो अपने को काबिल कदर ना समझे, और सबसे ज्यादा अफजल इंसान वो है जो अपनी फजीलत दूसरों पर न जताए, दूसरों के मुकाबले में अपने को अफजल न समझे। इल्म के ताल्लुक से दसवीं चीज ये है कि आदमी इल्म को सिर्फ मालूमात न बनाए, बल्कि इल्म का मकसद सिर्फ याददाश्त का हिस्सा बनना नहीं है,
इल्म क्या है? सिर्फ इतना है कि बस आपको कुछ बातें मालूम नहीं थी, मालूम हो गई, आपकी मेमोरी में याददाश्त में कुछ बातें कल 10 थी, आज 50 हो गई। इल्म का ये मकसद नहीं है। इल्म का मकसद ये है कि इंसान की शख्सियत में तब्दीली आए। मिसाल के तौर पर एक आदमी का दो आदमी है। एक वो आदमी जो कहता है अल्लाह के बारे में कुछ बताओ, तो कहता है अल्लाह समी है, बसीर है, अलीम है, हकीम है, कदीर है, शदीदुल इकाब है, गफूर रहीम है। बस उसने बता दिया और फिर दूसरे काम में लग गया। और दूसरा आदमी वो है कि जो कहने लगे अल्लाह समी है, उसके दिल में एहसास पैदा, अल्लाह सुनने वाला है, मेरी दुआओं को सुनता है, मैं जो बात कर रहा हूँ उसको सुनता है, अल्लाह बसीर है, अल्लाह देखता है, चाहे मैं अंधेरे में हूँ उजाले में अल्लाह उसको देखता है, उसको एहसास हो कि इस वक्त अल्लाह उसको देख रहा है। अल्लाह ताला हकीम है, हिकमत वाला है, अल्लाह तकलीफ डाले राहत डाले अल्लाह ताला जानता है अच्छा क्या है, अल्लाह जो करता वही सही रहता, हमको जो सही लगता वो सही नहीं रहता, अल्लाह हिकमत वाला है, अल्लाह जो भी कर रहा सही कर रहा है, अल्लाह ताला गफूर रहीम है, अल्लाह से मैं उम्मीद रखता हूँ कि मेरे गुनाह की मगफरत करेगा, आदमी उम्मीद रखता है, अल्लाह शदीदुल इकाब है, उसको डर हो कि मैंने क्या क्या गुनाह किए, कितने गुनाह ऐसे होंगे जिससे तौबा मैंने नहीं की, और अगर अल्लाह इस वक्त मुझको पकड़ ले तो कौन बचा सकता है, बड़ी सख्त पकड़ वाला है, अल्लाह से ज्यादा सख्त पकड़ किसी की नहीं। यह आदमी जो इन एहसासात के साथ जी रहा है, और वो आदमी जो बस जबान से उन चीजों को बयान कर रहा है, उसमें स्पेलिंग मिस्टेक नहीं कर रहा है, और ये चाहे स्पेलिंग मिस्टेक करे बताने में लिखने में, लेकिन इसके दिल में जज्बात है, बताइए दोनों में बेहतर कौन है? बेहतर वो है जो इन कैफियात के साथ जी रहा है। उसका इल्म उसके ईमान का हिस्सा बना हुआ है। इस जुमले को याद रखिए, हमारा इल्म हमारा ईमान बन जाए, ये हमको करने की कोशिश करना है। ये नहीं कि बस हमारी मेमोरी में जैसे कंप्यूटर में कुछ स्टोर करते हैं, हमारा दिल बस हार्ड डिस्क की तरह नहीं बन जाए, हमारा दिल पेन ड्राइव की तरह नहीं बन जाए, हमारा दिल मोबाइल के जो मेमोरी कार्ड आता है उसकी तरह नहीं बन जाए कि जितना चाहे हम भर दें उसमें कोई असर उसमें नहीं है, बल्कि होना ही चाहिए कि जो इल्म हम हासिल करते हैं वो हमारे दिल को मुतासिर करें, हमारी सोच को, हमारे जज्बात को मुतासिर करें। तो जो बातें हम अल्लाह और उसके रसूल के बारे में, आखिरत के बारे में, कब्र के बारे में, जहन्नम जन्नत के बारे में, और दीन के मामलात में, सलफ के वाकया, सबको जो भी हम पढ़ते हैं, जो भी हम सुनते हैं, हम उसको बस याद करने के लिए ना सुने, बल्कि हम उसको अपनी जिंदगी का हिस्सा बनाएं, हम अपने कल्ब को उससे हरकत दें, हम अपने कल्ब को उससे हरकत दें, हमारे दिल में उसके लिए जज्बात पैदा हो। इसीलिए अल्लाह ताला कुरान करीम में फरमाता है इन्नमा यख्शल्लाह मिन इबादिहिल उलमा, अल्लाह के बंदों में अल्लाह से वही डरते हैं, वही खशियत रखते हैं जो इल्म वाले हैं। तो मालूम हुआ कि वाकई इल्म वाले वो हैं जो अल्लाह से डरते हैं, वाकई इल्म वाले वो हैं जो अल्लाह से डरते हैं। इमाम अश्शाफ़ई कहते हैं शकौत इला वकीइन सुअ हिफ़्ज़ी फअरशदनी इला तर्किल मआसी फ़क़ाल अअलम बिअन्न अल-इल्म नूरुन व नूरुल्लाह ला युता लिआसी। मैंने इमाम वकीइ से, जो उनके उस्ताद हैं, शिकायत की अपनी याददाश्त के सिलसिले में, मुझको चीज़ें याद नहीं रहती। फअरशदनी इला तर्किल मआसी, उन्होंने कहा गुनाहों को छोड़ना याददाश्त को पक्का करता है, गुनाहों से याददाश्त भी खराब होती है। फअरशदनी इला तर्किल मआसी फकाल अअलम बिअन्न अल-इल्म नूरुन, और कहा कि याद रख कि इल्म एक नूर है, वह नूरुल्लाह ला युता लिआसी, और अल्लाह का नूर गुनाहगार को नहीं दिया जाता है। इमाम मालिक ने इमाम शाफी को नसीहत की तो कहा अल्लाह ताला ने तेरे दिल में एक नूर पैदा किया है, तो गुनाहों से इसको बर्बाद मत करना। एक आदमी जो है, इल्म नूर है। इमाम मालिक खुद कहते हैं लैसल इल्म बिकसरत रिवाया वलाकिन अल इल्म खशिया, इल्म बहुत सारी हदीसों के बयान कर देने का नाम नहीं है, इल्म अल्लाह से डरने का नाम है। सारा इल्म आके एक आदमी अल्लाह से नहीं डरे, एक आदमी जानता है ऐसा करने में ये नुकसान है, ऐसा करने में ये नुकसान है, लेकिन उसकी जिंदगी में उस चीज का खौफ ना हो और उस चीज से बचने का मिजाज ना हो, तो बताइए वो आदमी गड़े में गिरेगा? एक आदमी वाकई उसकी जिंदगी में डर होना जरूरी है, एक वाकई उसकी जिंदगी में डर होना जरूरी है। तो हम जब भी अल्लाह उसके रसूल के बारे में मालूम करें,
आखिरत के बारे में हम मालूम करें, जब भी इल्म आए तो इस इल्म को सिर्फ याददाश्त का हिस्सा बनने न दें, बल्कि सहाबा की तरह अपने इल्म को ईमान का हिस्सा बनाएं, अपने इल्म को ईमान का हिस्सा बनाएं। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, लो तअलमून मा अअलम लदहिकतुम कलीलन वलबकैतुम कसीरा। अगर तुमको वो मालूम हो जाए जो मैं जानता हूं तो तुम बहुत कम हंसोगे और तुम्हारा रोना बहुत बढ़ जाएगा। अब बताइए, एक आदमी को जन्नत जहन्नम मालूम नहीं है, मालूम होना वो नहीं बस जो इल्म के एतबार से मालूम, मालूम होना वो है जो एहसास के साथ में मालूम होना, दोनों में फर्क है। एक बस मालूम है, एक आदमी को पकड़ो पूछो जहन्नम में क्या क्या है, वो बताएगा जहन्नम में ये है, जहन्नम में ये है, जहन्नम में ये है, पूरी लिस्ट गिनाएगा। अब उसकी जिंदगी टटोलेंगे तो दिखाई देगा कि इसकी जिंदगी में जहन्नम से भागना नहीं है। क्यों? इसलिए कि इसका इल्म, इसका जो इल्म है, ये जो बोल रहा है जहन्नम के बारे में, ये बस इसकी मालूमात का हिस्सा है, इसके एहसासात इससे जुड़े हुए नहीं है। आग इसको बोलते हैं, लेकिन आग में हाथ डाल बोलेंगे तो उसको मालूम है आग में हाथ डालने से क्या होता है, वो हाथ कभी नहीं डालेगा उसमें। अगर पीछे सांप कहा जाए फौरन आदमी डर के उठ जाएगा, लेकिन आदमी गुनाहों के सिलसिले में लापरवाह क्यों है, मालूम है गुनाह से क्या होता है, लेकिन वाकई वैसा एहसास नहीं है जहन्नम की आग का जैसे दुनिया की आग का है। तो इल्म के साथ एहसास भी तालिबे इल्म को पैदा करना चाहिए। बस मालूमात के लिए पढ़ता जा रहा है नहीं, हर बात का दिल में देखे, मेरे दिल पे इसका असर पड़ रहा है कि नहीं पड़ रहा है, इससे मेरे दिल में नरमी पैदा हो रही कि नहीं, मेरी शख्सियत में तब्दीली पैदा हो रही कि नहीं, ये बहुत अहम चीज है जो आम तौर से मफकूद होती है, नहीं पाई जाती है, और खास तौर से मुनाजरेबाजी का नुकसान ही होता है कि आदमी इस चीज को खो देता है। आदमी के जहन में क्या होता है, वो नॉलेज चाहिए जिससे मैं लोगों को हराऊं, वो नॉलेज चाहिए जिससे मैं मुनाजरा जीतूं। तो आदमी के अंदर यही मिजाज बन जाता है, फिर वो लड़ने वाला है, फिर दिल सख्त होता चला जाता है। आदमी को चाहिए कि थोड़ा वक्त निकाल के बैठे, कुरान पढ़े और उसमें अपने दिल को नरम करने की कोशिश करे, जन्नत के जहन्नम के वाकया जो हालात अल्लाह ने बयान किए उससे, पिछली कौमों की इबरत, ये सारी चीजें देख के अपने दिल को बदलने की कोशिश करें, उसमें एहसास पैदा करने की कोशिश करें। तो आपने फरमाया अगर तुमको मालूम हो जाए जो मैं जानता हूं, यानी अगर तुमको उस चीज का वाकई एहसास हो जाए जो मुझको एहसास है, तो तुम बहुत कम हंसोगे और बहुत ज्यादा रोओगे। इसको इमाम बुखारी मुस्लिम दोनों ने रिवायत किया है। ग्यारहवीं चीज तालिब इल्म के लिए जरूरी क्या है, कि वो अपने इल्म पर अमल करने वाला हो, अपने इल्म पर अमल करने वाला हो। क्यों? इसलिए कि नक्शा मंजिल पर पहुंचने के लिए है, उसको फ्रेम करके घर में लगाने के लिए नहीं है। एक आदमी याद कर ले पूरा नक्शा याद कर लिया उसने, इधर से गए तो यह आता, इधर से गए तो वो आता, और घर में बैठा पहुंचेगा, जब तक कि चलेगा नहीं पहुंचेगा कैसा। गाड़ी चलाना कैसे चलाते, दाएं स्टीयरिंग घुमाते, बाएं घुमाते, ब्रेक मारते, एक्सीलरेटर दबाते, ये करते, सब मालूम है। गाड़ी चलाएगा नहीं तो पहुंचेगा कैसा। जब तक कि अमल जिंदगी में नहीं आएगा, इल्म के नताएज पैदा नहीं होंगे। हसन बसरी रहमतुल्लाह अलैह फरमाते हैं, गालिबन सुफियान सौरी का भी कौल है, कहते हैं कि इल्म अमल को आवाज देता है, अगर अमल आ गया तो ठीक, नहीं तो इल्म चला जाता है। आप किसी के घर पे जाते हैं, आवाज दिए नहीं आया, फिर आवाज दिए नहीं आया, फिर तीन बार आवाज दिए नहीं आया, आप वापस चले जाते हैं। तो कहते हैं इल्म का ऐसा ही मामला होता है कि इल्म आदमी को आवाज देता है, अमल को उसके आवाज देता है, अगर अमल आ गया तो ठीक, अगर अमल की तरफ से रिस्पॉन्स नहीं आए इल्म चला जाता है। इसलिए बहुत सारी दुआएं सूरतें हम भूल जाते हैं, भूलते कि नहीं भूलते, कई सूरतें भुला दी जाती हैं। क्यों? पढ़ने का माहौल ही नहीं, कई दुआएं याद किया था भूल गया, क्यों? अमल नहीं है। तो अमल इल्म का बहुत ही अच्छा मुहाफिज है, अमल खुद इल्म का अच्छा मुहाफिज है। दुआएं सूरतें और इस तरह की बहुत सारी बातें अगर तस्करे में और अमल में रहे याद रहती है। लेकिन सिर्फ ये इतना ही नहीं कि इल्म की हिफाजत के लिए अमल जरूरी है, बल्कि अपने आप की जहन्नम से हिफाजत के लिए अमल जरूरी है। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं, ला तज़ूलु क़दमा अब्दिन यौमल क़ियामति हत्ता युसअल अन उम्रिही फीमा अफना व अन इल्मिही फीमा फ़अल। कि क़ियामत के दिन बंदे के कदम
उस वक्त तक के अपनी जगह से नहीं हटेंगे जब तक के उससे पूछ ना लिया जाए कि अपनी उम्र किस चीज में फना की। अपनी उम्र के औकात, दिन रात महीने साल जो भी तुम्हारे औकात हैं, किन कामों में तूने उसको खर्च किया और जो जानता था उस पर कितना अमल किया। وَأَمَّالِهِ مِنْ أَيْنَ اكْتَسَبَهُ وَفِيمَ أَنْفَقَهُ, और माल कहां से कमाया और कहां पर खर्च किया, किन चीजों में खर्च किया। وَعَنْ جِسْمِهِ فِيمَ أَبْلَغَ, और अपने जिस्म को किन चीजों में खपाया, जिस्म की ताकतों को किन चीजों में खपाया। तो ये सवालात उससे पूछे जाएंगे, तिर्मिजी की रिवायत है। तो इससे मालूम होता है कि आदमी के बारे में कयामत के दिन उससे पूछा जाएगा कि जो कुछ इल्म उसके पास था उस पर उसने कितना अमल किया है। हम में से हर एक से पूछा जाएगा जो जानते थे उस पर कितना अमल किया। और क्यों पूछा जाएगा? अगर सही जवाब देगा तो बच जाएगा, अगर नहीं जवाब होगा अल्लाह ताला हम सबकी हिफाजत फरमाए, अगर सही जवाब नहीं होगा, उसके पास अमल नहीं किया होगा तो पकड़ा जाएगा। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं, युजाउ बिर्रजुल यौमल क़ियामति फयुल्क़ा फिन्नार, एक आदमी को क़ियामत के दिन लाया जाएगा, उसको जहन्नम में फेंक दिया जाएगा। फतंदरिकु अक्साबुहु फिन्नार, उसकी आंतें जहन्नम में आग में निकल आएंगी। फयदूरु कमा यदूरुल हिमारु बिरहा, वो ऐसा घूमेगा जैसे गधा अपनी चक्की के गिर्द घूमता है, चक्की के गिर्द गधा घूमता है। فَيَجْتَمِعُ أَهْلُ النَّارِ عَلَيْهِ, जहन्नमी उसके पास जमा होंगे। فَيَقُولُونَ أَيُّ فُلَانٍ مَا شَأْنُكَ, उससे कहेंगे अरे फुलान ये क्या हाल है तेरा, क्या हो गया। أَلَيْسَ كُنْتَ تَأْمُرُنَا بِالْمَعْرُوفِ, क्या तू ही नहीं था जो हमको भलाई की ताकीद करता था। وَتَنْهَانَا عَنِ الْمُنكَرِ, और बुराइयों से मना करता था। قَالَ كُنْتُ أَأْمُرُكُمْ بِالْمَعْرُوفِ وَلَا آتِي, मैं तुमको भलाई की ताकीद करता, भलाई का हुक्म देता लेकिन खुद नहीं करता था। وَأَنْهَاكُمْ عَنِ الْمُنكَرِ وَآتِي, मैं बुराइयों से तुमको मना करता था लेकिन मैं खुद उन बुराइयों का इर्तिकाब करता था। फराइज की तलकीन करता था लेकिन फराइज में खुद कोताही करता था। मुहर्रमात से मना करता था लेकिन खुद मुहर्रमात का इर्तिकाब करता था। तो जहन्नम में पहुंच गया, नहीं मानने वाले भी आए, गुनाहगार भी आए, और ये लोगों का रहबर भी वहां आ गया क्योंकि खुद उसने अपने इल्म पर अमल नहीं किया। इसको इमाम बुखारी मुस्लिम दोनों ने रिवायत किया है। तो कुल मिलाकर ये 11 बातें हैं जिनका एहतमाम हर तालिब इल्म को, हर दीनी उलूम में मशगूल होने वाले को याद रखना चाहिए, जिनका एहतमाम करना चाहिए। वो क्या है? पहली चीज क्या है? इल्म की नियत करना, सही है? इल्म की नियत करना चाहिए, सही है? कोई अमल आदमी बगैर नियत के कर ही नहीं सकता है। इल्म की नियत करना है या इल्म की अल्लाह की रिजा के लिए हुसूल की नियत करना है? अल्लाह इखलास उसमें होना चाहिए। तो तलब इल्म में फासिद नियतें ना हो, खालिस दीनी नियत हो। नंबर दो, उलमा की तअज़ीम और उलमा से इल्म हासिल करना, यानी किसी आलिम की किसी बात से उसको छोड़ ना दे, उनकी शान में बुरी बातें ना कहे, महरूम ना हो उनसे, और अपनी अकल से किसी भी रास्ते पर चलने की बजाय उलमा की रहबरी में चलता रहे। आज गुमराहियों का दौर है और एक आदमी के गुमराह होने के बहुत इम्कान हैं, इसलिए आदमी को चाहिए कि इल्म वालों की रहबरी में चलता रहे। तीसरी चीज, इल्म के हुसूल में अगर तकलीफ भी उठानी पड़े तो उसके लिए तैयार हो जाए। नंबर चार, इल्म में अहमियत का ख्याल रखें कि गैर जरूरी इल्म उसमें मसरूफ ना हो, बल्कि उन्हीं उलूम में मसरूफ हो जो उसके लिए अहम हो, उसकी जिंदगी से ताल्लुक रखते हैं। मसलन एक आदमी है, उस पर ज़कात फर्ज है, वो ज़कात का इल्म छोड़ के हज का इल्म हासिल करने लगे तो क्या उसके लिए सही होगा? सही नहीं होगा, इसलिए कि मुकल्लफ हो इसका नहीं, इसका है। तो जिस चीज का मुकल्लफ है उसका इल्म हासिल करें। नंबर पांच, तदरुज। तदरुज किसको कहते हैं? तदरुज थोड़ा थोड़ा, ग्रेजुअल, स्टेप बाय स्टेप, थोड़ा थोड़ा करके, आज थोड़ा उससे ज्यादा, यानी कल आगे की स्टेप। और इत्कान किसको बोलते हैं? इत्कान, काम से जुड़ा हुआ है कुछ उससे,
इत्कान, इत्कान के माना क्या है? पुख्ता, मजबूत। इन्हें आदमी सरसरी इल्म हासिल ना करे, सरसरी इल्म आदमी का दुश्मन होता है। अधूरी बात कुछ भी सुन लिया, पढ़ लिया, कुछ का कुछ समझ लिया, उसे अमल शुरू कर दिया, नहीं, बल्कि इल्म को अच्छी तरह से समझे फिर उस पर अमल करे। इसी तरह से छठी चीज क्या है? इल्म की इशात, जिसे आपने थोड़ी देर पहले भी सुना, इल्म को फैलाने वाला बने, इल्म को अपने पास रोक के ना रखे, इल्म को फैलाए। नंबर 7, दीन में बगैर इल्म के बात ना करें। शायद बोल के कुछ भी बोल सकते क्या? शायद ऐसा है, शायद कुरान में ऐसा है, शायद हदीस में ऐसा है, तो बहुत सारे लोग शायद को वीजा बना लेते हैं अपने लिए कुछ भी बोलने के लिए। तो शायद, शायद से आदमी की बात सही हो जाती है? नहीं। हाँ, बहुत बड़ा आलिम है जो अक्सर सही बोलता है, कभी बोल दिया शायद पूरा किताब में होगा, तो उसका शायद भी बहुत पॉसिबल होता है। लेकिन हमारा शायद कितना खतरनाक होता है, शायद बोल के किताब का ऐसा नाम बोलेंगे जो किताब भी वजूद में नहीं होगी, कि दो किताबों के नाम जोड़ दिया, गुनियतुल कासिदीन। अब उसको मालूम नहीं, गुनियतुल तालिबीन है, ये दो मिला के बोलना चाहिए, या कुछ और नाम बोल देगा। तो हमको ऐसा हो जाता है, तो हमारा जो है गेस वर्क भी बहुत खतरनाक होता है। 8वीं चीज, इल्म कितना ही बढ़ जाए, इल्म की रगबत दिल में बाकी रहे। ऐसा नहीं बोले बहुत इल्म हुआ भाई अभी बंद, आज से शटर डाउन, खत्म, अब आज इसके बाद बोलना नहीं इल्म की बात, नहीं, बल्कि इल्म हासिल आदमी करता रहे, मालूम नहीं कौन सा इल्म उसकी निजात का दरिया बन जाए। नंबर 9, तवाज़ो इख्तियार करे, इल्म की वजह से अकड़ मकड़ में मुब्तिला नहीं हो, अपने को छोटा समझे, इल्म को अपने लिए जीनत नहीं बनाए, अपने लिए यानी मेडल नहीं बनाए, अपने लिए फखर की चीज नहीं बनाए। नंबर 10, इल्म को सिर्फ मालूमात बनाने की बजाय इल्म से क्या करे? असर ले, देखे मेरी जिंदगी में तब्दीली इल्म ला रहा है कि नहीं ला रहा है। नहीं ला रहा है अगर इल्म मेरी जिंदगी में तब्दीली, तो वाकई इल्म का हक अदा कर रहा हूं मैं? नहीं, ये मेरे ऊपर हुज्जत बन रहा है, मेरे खिलाफ हुज्जत बन रहा है अगर जिंदगी में तब्दीली नहीं आ रही। और अपने दिल को नरम करें कुरान और सुन्नत की बातों से। नंबर 11, इल्म पर अमल करे, कि जो चीज मालूम करे उस पर अमल भी करे, जो चीज मालूम करे अगर अमल का मौका है तो अमल करे, जैसा भी जब उसका वक्त आता है। ऐसा नहीं कि रमजान के रोजों का इल्म हासिल किया, आज से एडवांस में रखना शुरू कर दिया, बोले कल मालूम नहीं रहते कि नहीं रहते, भाई आज ही रख लो, अव्वल वक्त पे अमल कर लो। तो नमाज अव्वल वक्त पे पढ़ते, रोजे भी अव्वल वक्त पे, तो ऐसा नहीं है। तो आदमी जहालत से कुछ भी नहीं करे, इल्म जिसका जब वक्त आए उस वक्त पे वो अमल जरूर आदमी करे। अल्लाह ताला इसके हमको तौफीक अता फरमाए। मैं समझता हूँ आज इतना ही आपके लिए ज्यादा है, और ये हमारा एक मौजू रह जाता है शिर्क की शक्लें। इंशाल्लाह कल सुबह 9 बजे हमारा दूसरा दर्स होगा, तो हम इस दर्स को कल शुरू करेंगे इंशाल्लाह।